What is philosophy according to you? I think that right in front of you, you see the definition of philosophy. Philosophy is a study of the general fundamental questions about existence, knowledge, value, reason, mind, language. So it means language is also related to philosophy. So here, whenever you discuss something related to language, if you don't have philosophy behind it, you can't maybe say get like these parameters, value, reason, and something like logic like that. For that you need philosophy. Language is a problem of every person. We are studying linguistic and language, and you know that language is a problem of a carpenter, language is a problem of a doctor. So whenever it will it will come in your minor field as well as micro as well as macro field. यानी micro और macro level पे दोनों level पे ये आएगी. जैसे macro linguistic भी है, फिर macro linguistic भी है. तो इस तरह language की problem हर इंसान को है, चाहे वो कोई carpenter हो, चाहे वो कोई laborer हो, चाहे वो कोई worker है, चाहे वो कोई decent level पे job कर रहा है, कोई bureaucrat है. तो every person, he or she faces all these problems related to language. इसीलिए linguistic ने बहुत सारी field को अपने अंदर ले लिया. Neurolinguistic आ गया, psycholinguistic आ गया, sociolinguistic आ गया. Applied linguistic जो है वो तकरीबन 50 year old है, इतनी पुरानी field नहीं है. 50 year back कुछ teachers ने ये फैसला किया कि क्यों ना ये, अगर इसके अंदर theories हैं, method हैं, और ये एक साइंटिफिक स्टडी है, क्यों ना हम इसको साइंस के साथ रिलेट करें लिंग्विस्टिक. तो उन्होंने अपना फ्यूचर दाव पे लगा के उन्होंने ऐसा साइंटिस्ट वर्क, साइंटिस्ट के साथ मिलके वर्क करना शुरू कर दिया. 50 ईयर बैक बात कर रहा हूँ. तो उसके बाद फिर स्कूल जो है वो फॉर्म हुए लिंग्विस्टिक के, मॉडर्न लिंग्विस्टिक के, अप्लाइड लिंग्विस्टिक के. सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अप्लाइड लिंग्विस्टिक? When you learn all knowledge related to psycholinguistic, sociolinguistic, you learn related to the phonetics, phonology, and whenever you apply it in practical field, it will be applied linguistic. जब आप vowel, consonant, hard palate, soft palate, और यो जितना भी knowledge है phonetic, phonology का language से related मकम्मल हासिल कर लेते हैं, whether psycho or socio or neuro or clinical linguistic, whatever. And you apply same knowledge in a practical field. और applied linguist जो होता है वो कोई ये नहीं होता कि वो अपनी theories बनाता है, वो पहले से मौजूद theories मौजूद हैं, जैसे Noam Chomsky की theory है, B.F. Skinner की theory है, जब Piaget theory है, जो इसके अलावा बहुत सारी theories मौजूद हैं, तो वो सारी वो उन्हीं theories को वो apply करता है और आपको बताता है उसका solution, applied linguistic. तो applied linguistic basically ऐसी field, practical field है. When you apply knowledge of linguistic in a practical field, what kind of problem student and teacher are facing in a way to teach and learn? क्या teach करने के लिए कौन सा methods audio lingual बनाया जाए, student center बनाया जाए? आपने देखा होगा कि British Council से अगर कोई training लेता है, I've been a trainer for 10 years, British Council, and you know that when we go there in DSD, Directorate of Staff Development, we go there and they teach us new skill. हम वहाँ जाते तो वो हमें नई नई skill वो हमें बताते. तो ये skill जो develop करते थे या ये theories लगा के उनको develop करते थे नई नई skill, कि भाई आप ऐसा करें student center बनाएं class को, rather than teacher center you need to create student center environment. Student should be given opportunity to speak, to interact. उनके group बना दें और उनको काम पे लगाएं. यानी वो स्टूडेंट सेंटर का वो रिफ्लेक्शन लेना, असेसमेंट लेना, वो नई नई चीज़ें, और फिर स्टूडेंट्स को उन्होंने हमें बताना कि ऐसा करें कि आप जब टीच करने लगें तो ऐसा किया करें, स्टूडेंट को इंस्ट्रक्शन देने के बाद आप उनसे क्या करें, आप उनसे पूछें कि मैंने इंस्ट्रक्शन क्या दी है. स्टूडेंट विल रिपीट इंस्ट्रक्शन एंड वंस ही और शी रिपीट्स, ही और शी विल नो व्हाट इज बीइंग टॉट. तो उसे पता चल जाएगा कि उसे क्या पढ़ाया जा रहा है, अभी क्या पढ़ाने जा रहे हैं. तो इसीलिए वो नई नई टेक्निक्स जो हैं, वो सारे टेक्निक्स जो हैं वो अप्लाइड लिंग्विस्ट जो कि हम पढ़ेंगे इन फ्यूचर उसमें आती है. ये थोड़ा सा देखें,
What is philosophy? Philosophy is the study of the general and the fundamental question about existence. एक फिलासफर जो होता है वो इंक्विजिटिव होता है टू लर्न. जैसे आप में से कुछ लोग हैं, दे आर वेरी इंटरेस्टेड टू लर्न, दे इवन पोज सर्टेन क्वेश्चन, दे डिस्कस, दे ट्राई टू इंट्रैक्ट इन अ वे टू लर्न न्यू नॉलेज. तो ऐसे लोग जो स्पेशली जो एक फिलासफर होता है वो लवर ऑफ विजडम होता है, वो विजडम को परस्यू करता है, एक्सप्लोर करता है रियलिटी कहाँ है, कहाँ पे रीजन, लॉजिक, रेटरिक, ये सारी चीज़ों को अप्लाई करता है. तो उसमें मजीद उसकी बहुत सारी ब्रांचेस हैं. और कहते हैं कि फर्स्ट टाइम पैथिगोरियस एक था फिलासफर, ये नाम उसका मैंने लिखा है. पैथिगोरियस वो फिलासफर है जो मिंटू से जिसने फर्स्ट टाइम ये वर्ड यूज किया था फिलासफी का. मैथमेटिशियन था, ही वॉज बोर्न इन आईलैंड ऑफ, अगर आप इथन ग्रीस देखें ना, आपको कभी मौका मिले, आई एम वेरी इंटरेस्टेड टू गो वेयर प्लेटो यूज टू टीच, वेयर अरिस्टोटल एंड सोक्रेटिस दे यूज टू टीच, आई वॉन्ट टू गो देयर एंड आई वॉन्ट टू वॉच ऑल दीज प्लेसेज इन फ्यूचर. देयर आर लॉट ऑफ आईलैंड, इथन ग्रीस जाएं तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा आईलैंड है, छोटे छोटे आईलैंड. तो ये उधर ही ज़्यादा लोग जो हैं वहाँ पैदा हुए और दे आर वेरी इंटेलेक्चुअल. 569 BC में ये पैदा हुआ है. वेरियस राइटिंग प्लेस यानी प्लेस इज डेथ बिटवीन 500 BC 470 BC और इसने वर्ड जो है फिलासफी का पहली दफा इसने कॉइन किया था, नाम है पैथिगोरियस. शायद नाम सुना हो किसी ने, मैथ पढ़ी हो. अच्छा, मेटाफिज इसकी फिर बहुत सारी ब्रांच हैं फिलासफी की, जैसे एपिस्टमोलॉजी है, मेटाफिजिक्स है, उसके बाद रियलिज्म है, लॉजिक है, एथिक्स है, कॉस्मोलॉजी है, थियोलॉजी है और एस्थेटिक है एट्सेट्रा, ये सारी उसकी ब्रांच हैं. ये मैं आपको सेंड कर दूंगा. अगर आप मेटाफिजिक्स को पढ़ते हैं तो मेटाफिजिक्स में हम क्या चीज़ें स्टडी करते हैं, मेटाफिजिक्स में हम स्टडी करते हैं कुछ चीज़ों को. मेटाफिजिक्स स्टडी ऑफ एग्जिस्टेंस, व्हाट इज आउट देयर, एग्जिस्टेंस क्या है, ओरिजिन क्या है किसी चीज़ का, और डेथ, गॉड, इस तरह की जो मेटाफिजिकल टॉपिक्स हैं उनके ऊपर डिस्कशन होती है. एपिस्टमोलॉजी स्टडी ऑफ नॉलेज, कि नॉलेज की ओरिजिन क्या है, नॉलेज कहाँ तक है, किसी चीज़ का कहाँ कहाँ ओरिजिन हुआ और क्या नॉलेज है, नॉलेज के मतलब स्टडी जो है वो एपिस्टमोलॉजी. एथिक्स स्टडी ऑफ एक्शंस, व्हाट शुड आई डू, कि मुझे क्या करना चाहिए, क्या मैं जो काम करने जा रहा हूँ, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ तो मुझे कौन से नॉर्म्स जो हैं एथिक्स अपनाने चाहिए, अगर मैं रिसर्च करने जा रहा हूँ तो मुझे कौन कौन से एथिक्स जो हैं वो अप्लाई करने चाहिए, अगर किसी से डेटा लेना है तो मैंने डेटा को कैसे हाइड करना है, उसकी इन्फॉर्मेशन डिस्क्लोज नहीं करनी, तो एथिक्स व्हाट टू डू एंड व्हाट ऑट टू डू, व्हाट शुड नॉट डू, व्हाट टू डू एंड व्हाट नॉट टू डू, ये एथिक्स में आता है. पॉलिटिक्स स्टडी ऑफ फोर्स, ताकत, व्हाट एक्शंस आर परमिसिबल. एस्थेटिक स्टडी ऑफ आर्ट, ये इसमें आता है, ये भी उसकी ऑफस्प्रिंग है फिलासफी की. नीचे और भी है, मेटाफिजिक्स जो है वो उसे थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स समझा जाता है, ये मैं आपको सेंड कर दूंगा, देख लीजिएगा. आज हमारा जो टॉपिक है, लेट मी डिस्कस विद यू टुडे, विल लर्न थ्री असाइनमेंट. फर्स्ट असाइनमेंट इज दैट विल स्टडी व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ द ह्यूमन यू नो लैंग्वेज. कल भी हमने डिस्कस किया था, कुछ डिस्कस की थी, इधर ज़्यादा है. मेरे पास एक बुक भी है, उसमें पेजेस मौजूद हैं, अगर आपके पास वो बुक है, ये वाली, ये मैंने, ये वैसे मैं ये फॉलो करवाता हूँ, ये देख लें, अगर नजर आ रही हो, ये लिंग्विस्टिक की बुक है, फेमस पब्लिशर है. अगर ये बुक आपको मिल जाए कहीं से तो इसके मैं पेज आपको बता दूंगा, आप वो पढ़ सकते हैं अगर आप में से किसी को पढ़ने का शौक है. तो आज हम डिस्कस करेंगे What are the characteristic of human language and what is linguistic? Linguistic क्या है, characteristic क्या है human language की? और एक और question है जो अक्सर exam में आता है, What is difference between human language and animal language? उसकी मैंने एक assignment जो आप लोगों के लिए prepare की है, शायद send भी की है, send कर दूंगा अगर नहीं मिली थी. तो what is language? Language को हमने कल भी डिफाइन किया था, वो तमाम साइन, वो स्पीच साउंड जिसके ज़रिए हम लैंग्वेज जो है अपना मीनिंग्स जो है एक एंड से दूसरे एंड तक पहुंचाते हैं. शेयर्ड अंडरस्टैंडिंग और डिफाइंड जो साइंस हैं और वो सारे सिग्नल हैं, साइंस हैं जिसके ज़रिए हम एक एंड से दूसरे एंड तक
अपनी अपने मीनिंग पहुंचाते हैं। अच्छा जी, एक रोमन एम्परर है, नाम है उसका शेलमन्स। शेलमन ने बड़ी अच्छी बात की, कहता टू हैव अ सेकंड लैंग्वेज मीन टू हैव अ सेकंड सोल। और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी अच्छी बात की लैंग्वेज के मतलब, जो कोई दूसरी लैंग्वेज सीखता है तो आपने फरमाया अ पर्सन हु हैज लर्नड लैंग्वेज ऑफ अनदर नेशन इट इज एज दो ही हैज कन्वर्टेड देम। किसी का कोई क्वेश्चन यहां तक? आप में से कोई जरा बोल के मुझे ये बता दे कि आप लोगों को आवाज मेरी आ रही है। एम आई ऑडिबल टू यू? Holy Prophet Muhammad, peace be upon him, said, a person who has learnt the language of another nation, it is as though he has conquered the nation. वो ऐसे है कि उसने उस नेशन को कंकर कर लिया, फतह कर लिया। So try to learn another language. And Shalman said, he is a Roman emperor, he said that to have a second language means second soul. इसका मतलब है कि अगर आपने और जबान सीख ली तो आपके अंदर एक और आदमी, आप दो हो गए, आपकी सोल दो हो गई, आपकी पावर बढ़ गई। यू आर नॉट वन नाउ, यू हैव अ टूल टू स्विच टू वन लैंग्वेज इन अदर लैंग्वेज। फॉर एग्जांपल, आई हैव अ टूल नाउ, आई नो मोर देन 2-3 लैंग्वेज एंड इट इज वेरी यूजफुल फॉर मी। समटाइम आई स्विच टू उर्दू लैंग्वेज एंड समटाइम आई एम स्विचिंग टू इंग्लिश, इट्स वेरी हेल्पफुल, इट इज कॉल्ड कोड स्विचिंग। I even use code mixing and code switching. ये भी हमारा टॉपिक है लिंग्विस्टिक का, कि मेरे अंदर मेरे पास एक टूल है, कभी मैं कोड स्विचिंग करता हूँ, कभी कोड मिक्सिंग करता हूँ। ये बींग अ लिंग्विस्ट, अगर कोई बंदा बोलते बोलते दूसरी लैंग्वेज पे स्विच कर जाता है तो डोंट लाफ, इट्स अ स्किल, कम ऑन, इट्स अ स्किल, अप्रिशिएट दैट पर्सन। समडे बैक्स एक बंदे ने मेरे चैनल पे ये मैसेज किया हुआ था, एक उसने टेक्स्ट किया था कि आप इंग्लिश पढ़ा रहे हैं तो आप उर्दू क्यों यूज़ करते हैं। तो मैंने उसे बताया, भाई हम लिंग्विस्ट हैं, वी आर लिंग्विस्ट, फॉर अस ऑल लैंग्वेज आर सेम। हम इन बच्चों वाली बातों से बहुत आगे गुजर गए हैं, वेदर यू टॉकिंग इन इंग्लिश और पंजाबी और अदर लैंग्वेज, आई से इफ यूर टॉकिंग योर लैंग्वेज इज हैविंग मीनिंग, इट विल बी अप्रिशिएटेड। अगर आपकी लैंग्वेज जो है वो मीनिंग रखती है, उसके अंदर कोई दम है, तो लोग खुद आपके पास आएंगे चल के। अलामा इकबाल सेड, रेज योर वॉइस, इफ इन योर वॉइस देयर इज अ पावर, पीपल विल फॉलो यू। अपनी आवाज उठाओ, आवाज लगाओ, अगर तुम्हारी आवाज में पावर हुई तो लोग खुद चलकर आएंगे तुम्हारे पास, तुम्हें जाना नहीं पड़ेगा लोगों के पास। सो लैंग्वेज हैज अ पावर, लैंग्वेज की अपनी पावर होती है। अच्छा जी, पूरी दुनिया में 7,000 लैंग्वेज हैं ऑलमोस्ट, और हर लैंग्वेज जो है उसकी अपनी साउंड और उसका अपना उसकी वोकैबुलरी और स्ट्रक्चर है। और मैं जो आपसे बोल रहा हूँ ये एक वाइब्रेशन, एक साउंड है, और वो यहाँ से ट्रेवल करती हुई आपके थ्रू, ये मीडियम है सारे, इनके थ्रू आपके कानों तक पहुँच रही है। जो मेन दो चीज़ें इन्वॉल्व हैं ये साउंड वेव्स हैं, ये यहाँ से ट्रेवल करती हुई स्पीकिंग और लिसनिंग का कॉम्बिनेशन है, यानी जो मैं बोल रहा हूँ वो आपके पास पहुँच रही है और आप वो जो बोल रहे हैं वो मुझे मिल रही है। तो ये दो चीज़ों का कॉम्बिनेशन है लैंग्वेज बेसिकली। एज लॉन्ग एज यू एंड द पर्सन हु इज लिसनिंग टू यू बोथ यू हैव अ शेयर्ड कम्युनिकेटिव साइंस बिटवीन ईच अदर एंड यू आर कम्युनिकेटिंग विद ईच अदर, लैंग्वेज इज टेकिंग प्लेस। सो वॉट इज लैंग्वेज? लैंग्वेज इज अ कॉमन डिफाइंड सिंपली एज अ मीन ऑफ कम्युनिकेशन, एक सोर्स है, एक टूल है कम्युनिकेशन का। बट इफ इट इज डिफाइंड सो देयर विल बी नो डिफरेंस बिटवीन द ह्यूमन कम्युनिकेशन एंड एनिमल कम्युनिकेशन। द रीजन इज बिकॉज बोथ एनिमल्स एंड ह्यूमन डू हैव मीन टू कम्युनिकेशन। अगर ये बस ये कहा जाए कि ये सोर्स ऑफ कम्युनिकेशन है तो ये तो फिर वो भी करते हैं, एनिमल भी करते हैं, एनिमल भी कम्युनिकेशन करते हैं। मिसाल के तौर पर उन्हें गुस्सा हो या कोई उनके ऊपर अटैक करने लगे तो वो एक खास किस्म की साउंड निकालते हैं, या वो आवाज दे देते हैं, या वो थोड़ा सा रिएक्शन शो कर देते हैं, कम्युनिकेशन तो करने की कोशिश करते हैं। बट देयर लैंग्वेज इज नॉट एज सिस्टमेटिक लाइक अ ह्यूमन बीइंग। ह्यूमन बीइंग लैंग्वेज इज वेरी सिस्टमेटिक, दे हैज यू नो ह्यूमन बीइंग दे हैव अ सिस्टमेटिक साउंड्स,
उसकी एक सिस्टमैटिक साउंड होती है, उसके अंदर एक सिस्टम होता है, उसमें ग्रेफोलॉजिकल सिस्टम होता है, फोनोलॉजिकल सिस्टम होता है, सिंटैक्टिकल सिस्टम होता है, मॉर्फोलॉजिकल सिस्टम होता है. डू यू थिंक योर एनिमल्स दे आर लिविंग इन योर होम योर यू आर कीपिंग पेट दे आर हैविंग सच सिस्टमैटिक साउंड? नो, दे डोंट हैव सिस्टमैटिक साउंड. उनके पास कोई बेचारों के पास सिस्टमैटिक साउंड नहीं है और उनकी लैंग्वेज बड़ी लिमिटेड है. अब एनिमल को एक लिमिटेड है और अगर वो एक जगह पे है तो उसे इतना पता है कि ये जो लोग हैं मेरे हैं, वो उनको थोड़ा बहुत जज करेगा. लेकिन आप उसे एक जगह से दूसरी जगह बांध दें वो भूल जाएगा. बड़ा लिमिटेड सा उसका नॉलेज होता है एनिमल का. लेकिन ह्यूमन बीइंग की लैंग्वेज जो है वो तो पास्ट की बात भी करता है, जो चीज़ उसने नहीं देखी होती वो उसको भी डिस्कस करने की कोशिश करता है. वो अमेरिका में जो लोग रहते हैं उनके बारे में भी बताता है, फ्यूचर पास्ट और रिकर्सिव जैसे रिकर्जन यूज करता है. तो ह्यूमन लैंग्वेज एक तो बड़ी सिस्टमैटिक है, उसके अंदर साउंड्स हैं, उसका अपना ग्रेफोलॉजिकल सिस्टम है, मॉर्फोलॉजिकल सिस्टम है, फोनोलॉजिकल सिस्टम है, और इट इज यू नो दैट फुल सिस्टम. एंड वाइल द एनिमल लैंग्वेज इज नॉट हैविंग लाइक दैट कॉम्प्लेक्स सिस्टम, एनिमल की लैंग्वेज रिएक्शन एक्शन तक है बस, बड़ी लिमिटेड सी. और कुछ एनिमल्स जो हैं वो कुछ खास लैंग्वेज वो भी रेपिटेशन इमिटेशन करते हैं, इमिटेड. मिसाल के तौर पैरट को आप चंद वर्ड्स जो हैं वो सिखा दें तो वो उतने बोलेगा, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं बोल सकेगा. फिर जो आपने उसे रिपीट करवाए हैं बार बार उसको रट्टा लगवाया वो चंद बोल देगा. तो ह्यूमन लैंग्वेज प्रोडक्टिव है, वो प्रोडक्टिव नहीं है, वो जस्ट रिएक्शनरी है कि वो रिएक्शन देते हैं जो उनको, अगर आप उसे मारेंगे तो वो उसका रिएक्शन दे देगा एनिमल. तो अब हमने ये डिस्कस करना है कि एनिमल और ह्यूमन लैंग्वेज में फर्क क्या है. ये अब्दुल्ला, वेलकम. आई थिंक अनिला इज ओवर हेयर, शी इज आवर न्यूली ज्वाइनर्स एंड आई वॉर्म वेलकम हर इन आवर ESL अकेडमी. टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट एनिमल लैंग्वेज एंड ह्यूमन लैंग्वेज. यू नो इट इज अ वेरी प्रोमिनेंट क्वेश्चन, इट्स यूजुअली आस्क्ड इन एग्जाम, ये अक्सर पूछा जाता है. अनिला यू आर मोस्ट वेलकम इन आवर क्लास. वॉट इज लैंग्वेज? लैंग्वेज को हमने डिस्कस किया कि ये जाना जाता है, इसको कहते हैं मीन ऑफ कम्युनिकेशन है. वो मजीद डिस्कस करता है असाइनमेंट के बुक के अंदर कि अगर मीन ऑफ कम्युनिकेशन है वो तो जानवर भी करते हैं, एनिमल भी करते हैं. एनिमल की और ह्यूमन लैंग्वेज की कम्युनिकेशन तो दोनों ही करते हैं, लेकिन इनकी कम्युनिकेशन में डिफरेंस है. वो कम्युनिकेशन बड़ी लिमिटेड है, ये कम्युनिकेशन बड़ी प्रोडक्टिव है, बड़ी अनलिमिटेड है, और इसके अंदर बहुत सिस्टम है. मिसाल के तौर पर आप एक ह्यूमन बीइंग को एक सेंटेंस बता दें, वह आपको उसके ऊपर 5000 वर्ड का ऐसे लिख देगा, जबकि एनिमल ऐसा नहीं कर सकता. और इसके अंदर लॉजिक होती है, रीजन होती है, कोई फिलॉसफी होती है, कोई वो खास एपिस्टेमोलॉजी के थ्रू बात कर रहा होता है, एंटोलॉजी और डी एंटोलॉजी को फॉलो कर रहा होता है. व्हाइल एनिमल कांट डू ऑल दीज थिंग, ही एनिमल इज नॉट रैशनल, he can't use rationality, human being can use. Next slide dekhiye, let's yahan pe koi. Anila, I think you have got approval, you are warm welcome. Let's see what is meant by arbitrary system, vocal symbol, creative mean of communications. Let's see that. अब एक जानवर है जो कि देखा जाए जैसे बंदर है, एक चिंपैंजी, कोई गोरिल्ला टाइप एक होता है बंदर जैसा. अब उसको देखा जाए तो उसके ऊपर रिसर्च की उन्होंने, कुछ जो लिंग्विस्ट हैं उन्होंने उसके ऊपर रिसर्च की कि लेट्स सी हिज वोकल सिस्टम, कि ये कितनी साउंड जो है प्रोड्यूस कर सकता है. उसको कोई चंद सिग्नल सिखाए गए, वो हम दूसरी असाइनमेंट में डिस्कस करेंगे. तो वो एक लिमिटेड साइंस जो है वो उनको ही समझ सकता है, वो भी ऐसे दूर अंदेश ह्यूमन बीइंग की तरह नहीं है. एक इंसान ही ऐसा रैशनल एनिमल है, जिसको अरिस्टोटल ने कहा था कि ये एक सोशल एनिमल है. इंसान ही ऐसा है कि जो प्रोडक्टिविटी रखता है, जो डिस्प्लेसमेंट रखता है अपनी लैंग्वेज के अंदर, जो दूर अंदेश है, जो पास्ट फ्यूचर की बात कर सकता है. कहीं किसी कोई अगर माइक किसी का ऑन है तो वो ऑफ कर दे. तो लेट्स सी व्हाट इज मेंट बाय आर्बिट्ररी.
वी ऑलरेडी डिस्कस्ड अबाउट आर्बिट्ररी, सो हु विल्स टेल मी व्हाट इज आर्बिट्ररी सिस्टम स्पेशली इन लैंग्वेज, इफ यू पीपल हैव आईडिया देन आई विल एक्सप्लेन रेस्पेक्टिवली वन बाय वन. What is arbitrary? Language is called arbitrary in nature. Shkila, you are over here, are very inquisitive learner. I invite you, tell me what is arbitrary system in language? Sign, objects, which we refer meaning, these are arbitrary in nature. Who arbitrary? Kaise, how? We discussed yesterday. We discussed in detail yesterday. Koi, any party, any volunteer, who will tell me what is arbitrary system in language? If nobody, then I will tell you. Hello, sir. Language is a system of arbitrary vocal symbols used for communication, like sign symbols. Is it? Sure. Keep on. You're telling well. Hello, assalamu alaikum. Yeah, language is arbitrary because in the different societies, different cultures, different areas and areas have their own. So that's the reason language is arbitrary. And arbitrary, it's mean, yani ba-akhtiyar. Language pe kisi ka akhtiyar nahi hai. Language apne ilaqe mein create hoti hai, apne area mein apna akhtiyar rakhti. I think so arbitrary is in this word. Okay, so you are telling quite correct. So the thing is that arbitrary in nature mean language is, that the meanings we give to the language, they are arbitrary. They are given by society. They are given by your order. They are given by your teacher. They are given by your society. As if you have listened my lecture, I have delivered a detailed lecture on essentialism and existentialism. So what is the philosophy of the essentialism? According to essentialism, everything has a meaning and purpose. Har cheez jo uska meaning, jaise knife hai, to Aristotle ne kaha ki uska meaning purpose ye hai ki wo cut karta hai. Agar cut na kare to wo acha bad knife, yani uska purpose uska kaatne se pata chal jayega. But later we have another philosopher, existentialist philosopher. They say that essentialism is they refuted essentialism. They said that the real thing is that we have to figure out ourselves. What is our essence? उन्होंने एग्जिस्टेंशियलिज्म की फिलॉसफी जो है उसकी बेस रख कि हमें कुछ फिगर आउट करना पड़ता है. इस दुनिया में कोई मीनिंग नहीं है. देयर इज नो सेंटर. इफ यू स्टडी जेक डेरिडा सेड देयर इज नो सेंटर ओवर हियर. नोबडी कंट्रोल दिस यूनिवर्स. दिस यूनिवर्स इज मीनिंगलेस. ये यूनिवर्स मीनिंगलेस है. एक चीज को आप डीकंस्ट्रक्ट करें, उसे नए मीनिंग निकलाते हैं. वो फिर कहता है जो मीनिंग निकलते हैं उनके आगे मीनिंग होते हैं. उनके आगे मीनिंग होते हैं, कहता है सेंटर तो कोई मौजूद ही नहीं. उसने डीकंस्ट्रक्शन की. उसने कहा कि डीकंस्ट्रक्ट रीकंस्ट्रक्ट करते जाओ और अपने रिक्वायर्ड मीनिंग खुद ही फाइंड कर लो. उसने डीकंस्ट्रक्शन की फिलॉसफी इसीलिए दी थी कि दुनिया के अंदर कोई मीनिंग ही नहीं है. ये आर्बिट्ररी जो सिस्टम है, ये बेसिकली उसी को जाहिर करता है. आर्बिट्ररी मीन के हमने बनाए हैं मीनिंग. जैसे उसने कहा था, एग्जिस्टेंशियलिस्ट फिलॉसफर है, तो जर्मन फिलॉसफर है. उसने कहा था कि एक बंदा है, उसने अगर उसकी माँ बूढ़ी है, उसने अपनी माँ की भी खिदमत करनी है. कंट्री पे हमला हो रहा है, उसने वो फौज में भी फौज की भी हेल्प करनी है, तो वो किधर जाएगा? यहाँ पे कहता है बहुत सारे चर्चेज, बहुत सारी फिलासफी जो है वो फेल हो जाती हैं. वो भी उसकी मदरलैंड और उसकी माँ भी बीमार. उस कहता है कि इसलिए फिर हमें खुद फिगर आउट करना पड़ता है बहुत सारी चीज़ों. उसने बहुत सारी इस तरह मसालें दी. जेन पॉल सार्ट्र उसका नाम है. Existentialist. Let's see what is meant by arbitrary system. Arbitrary system, that meaning we give in language, they are totally convention based, they are totally society based, they are totally your school based, they are totally your church and your mandirs and church, they have given meanings. So meanings are totally convention, society and arbitrary in nature, whatever you use sign. मिसाल के तौर पर मैं अगर आपको ये स्टेपलर कहूँ, अगर ये स्टेपलर जो है हर जगह स्टेपलर ही से कहा जाता, तो फिर इसके डिफरेंट मीनिंग्स ना होते. मिसाल के तौर पर
जर्मन लैंग्वेज के अंदर मून जो है वो वो वहां पे क्या है, वो बतौर मेल यूज होता है, यानी उसका जेंडर जो है उसको मेल बनाया हुआ, जो सन है उसको फीमेल बनाया हुआ। यानी इस तरह बहुत सारी लैंग्वेज है कि जो हम उसको क्या समझते हैं उसको क्या समझते हैं। सो इट देयर फॉर इट इज आर्बिट्ररी इन नेचर। टोटल जो है पूरी दुनिया में 7,000 लैंग्वेज हैं मौजूद हैं। 7,000 लैंग्वेज में बहुत सारी लैंग्वेज जो है वो इंडेंजर्ड भी हैं। हमने कल डिस्कस किया कि जिसमें रिसर्च नहीं होती, वर्क नहीं होता, जिसको यूज नहीं करते। जैसे कि कोरोना वायरस आया तो बहुत सारे 100+ वर्ड जो है वो इंग्लिश ने दे दिए हैं। आप रिसर्च करें, बिकॉज आई एम डेली बेस आई एम मेकिंग रिसर्च ऑन डिफरेंट टॉपिक्स एंड व्हाट आई सी 100+ वर्ड हैव बीन गिवन बाय इंग्लिश लैंग्वेज एंड नाउ यू थिंक हाउ मेनी वर्ड पंजाबी हैज गिवन। तो हमारी लैंग्वेज इन डेंजर हो गई। कि बहुत सारी लैंग्वेज मैंने बताया था, हिब्रू और लैटिन, ग्रीस और इस तरह बहुत सारी पुरानी लैंग्वेज जो है उनके नाम मिट गए, वो मिट रही हैं, खत्म होगी। हिब्रू लैंग्वेज अब रिलीजियस रेफरेंस देने के लिए हम इस्तेमाल कर लेते हैं। तो इसी तरह जिस लैंग्वेज में वर्क नहीं होता, उसके जो बोलने वाले हैं उस पर तवज्जो नहीं देते, तो अल्टीमेटली एक वक्त आएगा। मैंने बताया था कल कि उर्दू लैंग्वेज में 80% इंग्लिश होगी और उसमें 2-4 वर्ड आप उर्दू के बोला करेंगे, लैंग्वेज विल बी फिनिश्ड। एंड मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, वोकल सिंबल्स, जो वोकल कार्ड, वोकल हम सिंबल प्रोड्यूस करते हैं, जैसे वो सा था फा खा मा, इस तरह की जो सिंबल्स हैं वो डिफरेंट मानी रखती है, हर लैंग्वेज में डिफरेंट है। मैं इस कल भी कुछ स्टूडेंट कंफ्यूज थे कि फोनोलॉजी जो है वो लैंग्वेज स्पेसिफिक है। Phonology is totally language specific. It is a study of a specific language. We will study how many sounds are in particular specific language. But whenever we are going to study phonetic, this is very vast. We'll study all the sound human can produce. ये जो mouth है कितनी sound produce कर सकता है, सारी हर language में तो नहीं आती। वहां पे हम कहेंगे कि फोनेटिक्स जो है वो चीजों को इकट्ठा करता है, रॉ मटेरियल को, और फोनोलॉजी उसको कुक करता है। फोनोलॉजी जो है वो एक स्पेसिफिक वर्क करके, वो ये फलां जगह यूज होंगी, ये फलां लैंग्वेज जर्मन में आएगी, ये उर्दू में आएगी, ये पंजाबी में आएगी, ये पश्तो में आएगी, ये फलां में आएगी, ये कौन करता है, ये आपको फोनोलॉजी आपको देती है। उसने सारी साउंड आपको दे देनी है कितनी भी प्रोड्यूस होती है, लेकिन फोनोलॉजी उनको आपको स्पेसिफिक कर देगा, ये फलां लैंग्वेज की, ये फलां की, ये फलां की। और फिर हम फोनेटिक्स के अंदर स्टडी करते हैं, कल भी शायद मैंने बताया था, उसमें हम डिस्कस करते हैं ऑडिटरी फोनेटिक, अक्यूस्टिक फोनेटिक्स, आर्टिकुलेटरी फोनेटिक्स। ऑडिटरी फोनेटिक्स हमारे जो ईयर्स ड्रम्स जो हैं, ईयर्स में कैसे साउंड पहुंचती है, कैसे ट्रेवल करती, दिमाग तक पहुंचती है, वर्णकी एफेजिया और ब्रोकास एफेजिया क्या है, इसके अंदर लैंग्वेज कैसे ब्रेन के अंदर तक जाती है और अल्टीमेटली हमारा ब्रेन उसको परसीव करता है, कैसे अंडरस्टैंड करता है, वो सारा सिस्टम हम ऑडिटरी फोनेटिक्स में स्टडी करते हैं। और आर्टिकुलेटरी फोनेटिक में हाउ टू प्रोनाउंस, कि कैसे स्पीच, कितने वर्ड्स हम अपने मुंह से कितनी साउंड प्रोड्यूस कर सकते हैं, कैसे प्रोड्यूस कर सकते हैं, मैनर क्या है और उसमें प्लेस क्या है, वो कल मैंने डिटेल डिस्कस किया था, फिर डिस्कस कर दूंगा। उसके बाद हम अक्यूस्टिक फोनेटिक्स में इन दोनों का मिलाप है, ऑडिटरी और आर्टिकुलेटरी, अब इसको कहते हैं अक्यूस्टिक फोनेटिक्स, फिजिकल प्रॉपर्टीज को स्टडी करते हैं, इन दोनों का मिलाप है ये। उसके बाद ये क्रिएटिव एंड मीन ऑफ कम्युनिकेशन एज द करेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी ऑफ द ह्यूमन लैंग्वेज। लैंग्वेज इज आर्बिट्ररी, हमने पहले भी डिस्कस किया, बड़ा क्वेश्चन मशहूर है, प्रोमिनेंट क्वेश्चन है, एग्जाम का क्वेश्चन है कि करेक्टरिस्टिक ऑफ ह्यूमन लैंग्वेज, आप इसको हर सूरत याद करें, इसकी जो 6-7 इसकी, वैसे तो अपनी बुक में जो मेरे पास बुक है इसमें 20 बताई हुई है करेक्टरिस्टिक, तो वो मैं सारी आपको वो भी सेंड कर दूंगा, वो भी आपने याद कर लेनी है। लैंग्वेज इज आर्बिट्ररी, अ लैंग्वेज इज आर्बिट्ररी, लैंग्वेज एक आर्बिट्ररी है। हाउ लैंग्वेज इज आर्बिट्ररी, आपने खुद ही अभी बताया, लैंग्वेज क्योंकि हमने खुद मीनिंग दिए हुए हैं, सोसाइटी ने, इंस्टीट्यूशंस ने और हमारी कम्युनिटी ने, इसीलिए उसे कहा जाता है आर्बिट्ररी इन नेचर, सेल्फ इम्पोज्ड मीनिंग, सोसाइटी बेस्ड अपॉन इम्पोज्ड मीनिंग।
in the sense of linguistic and the entity, state, event and action, meaning of the vocal symbols can't be proved logically. मैं प्रूव नहीं कर सकता कि ये स्टेपलर को स्टेपलर कहते हैं अगर मुझे मुझसे कोई लॉजिकली पूछ ले तो मैं आई एम फेलियर टू प्रूव इट इट्स अ स्टेपलर नहीं मैं प्रूव कर सकूंगा बिकॉज द मीनिंग हैज बीन गिवन बाय सोसाइटी कम्युनिटी और जिन्होंने वो लैंग्वेज यूज करते थे उन्होंने इसको स्टेपलर कह दिया लोग स्टेपलर कहने लगा तो द मीनिंग इज टोटली अगर इसका ये हर जगह अगर ये स्टेपलर का मतलब स्टेपलर ही होता तो हर जगह पे इसको स्टेपलर ही कहा जाता इसको स्टेपलर हर जगह नहीं कहा जाता ये मुझे 100% श्योर है कि ये इसका मतलब वो ये नहीं जो दिया हुआ तो दैट इज टोटली आर्बिट्ररी आप कोई भी मिसाल दे दें नेक्स्ट स्लाइड अच्छा यहां पे देखिएगा For example, the question, why the following entity is called the bird in English and the monkey and the or money or for instance can't be answered. अब इन लोगों अब इन चीजों के जो नाम है मिसाल के तौर पर ये जहाँ पे बर्ड है कोई स्पैरो है ये बर्ड है ये बर्ड है इनको जो नाम दिए हुए हैं अगर इनके नाम एक ही होते ये सारे आर्बिट्ररी नाम दिए हुए हैं अगर इनके नाम सेम होते तो ये हर जगह पे सेम ही होते मतलब इंग्लिश अरबिक उर्दू पंजाबी हर लैंग्वेज में इसके नाम फिर इनके सेम होते हैं इनके साम नाम सेम नहीं है आर्बिट्ररी हैं हम ये कहने पे मजबूर हैं हाँ कुछ ओनोमेटोपिक वर्ड हैं उसमें बहुत सारी थीरीज हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे उसमें बहुत सारी ओनोमेटोपिक कुछ ने कहा कि लैंग्वेज जो है वो ओनोमेटोपिक है कि जैसे जैसे जैसी उसकी साउंड थी वैसा नाम मिल गया ठीक है तो वो भी फेल हो गई थी वो चंद चीज़ों के तो नाम निकल आए थे लेकिन वो सारे नाम जो है वो प्रोड्यूस नहीं कर पाई थ्योरी तो बहुत सारी थ्योरीज जो है लैंग्वेज से रिलेटेड दी जाती हैं नेक्स्ट स्लाइड
Present. Welcome back. अगर मेरी पिक्चर जो है सामने आ रही तो आप इसको साइड पे कर सकते हैं. लैंग्वेज द वोकल सिस्टम. एक बच्चा जब पैदा होता है तो क्या वो पहले लिखना शुरू कर देता है? यू पीपल नो बिकॉज यू हैव किड. यू नो दैट हाउ किड्स लर्न लैंग्वेज. व्हेनेवर किड यू नो चिल्ड्रन आर बोर्न दे फर्स्ट ऑफ ऑल हियर्स. दे फर्स्ट ऑफ ऑल हियर. सबसे पहले वो सुनते हैं. वो यानी वो एक तो अचानक बोलना शुरू नहीं करते. एक वो लिखकर लैंग्वेज हासिल नहीं करते. दे एक्वायर लैंग्वेज वाइल लिसनिंग एंड स्पीकिंग. इट्स अ नेचुरल फिनोमिना टू लर्न लैंग्वेज. चाइल्ड जो है पहले परसीव करता रहता है इस ऑब्जेक्ट को क्या कहते हैं, वो उसको वही मीनिंग दे देता है. मिसाल के तौर पर बच्चे ने सुना कि इसको स्टेपलर कहते हैं या पेंसिल को ये लिखने के लिए इस्तेमाल होती है, वो उसको पेंसिल कहने लग गया. तो सबसे पहले वो सुनता रहता है और अल्टीमेटली फिर वॉटर करने की कोशिश करता है एक वर्ड. तो ही इज नॉट गोइंग टू गेट अ पेंसिल पेपर रेडी एंड राइट फॉर यू समथिंग. सो इट मीन चाइल्ड एक्वायर्स लैंग्वेज थ्रू लिसनिंग एंड स्पीकिंग. लिसनिंग और स्पीकिंग जो है ये नेचुरल फिनोमिना है जो कि टोटली हमारे स्कूल कॉलेजेस इससे खाली हैं. हम लिसनिंग स्पीकिंग नहीं करवाते, हम डायरेक्ट उसे लिखने पे मजबूर करते हैं. लिखो भाई लिखो. तो लैंग्वेज एक स्किल है, जैसे आप ड्राइविंग सीखते हैं. इट्स अ स्किल बट वी डू नॉट टेक इट स्किल. वी डू नॉट टीच लैंग्वेज, वी टीच अबाउट द लैंग्वेज. हम अपने स्कूल कॉलेजेस में ये नहीं पढ़ाते, हम लैंग्वेज नहीं पढ़ाते, वी टीच अबाउट द लैंग्वेज. हम उसके मुतलक पढ़ाते रहते हैं. हाँ जी ये नाउन है, ये प्रोनाउन है, ये वर्ब है, ये पार्ट ऑफ स्पीच है, ये प्रेडिकेट है, ये ट्रांसटिव है, ये इंट्रांसटिव वर्ड. वो बेचारा 20 साल इंग्लिश पढ़ने के बावजूद भी अब कम्युनिकेट नहीं कर सकता. लैंग्वेज इज अ वोकल सिस्टम. लैंग्वेज वोकल सिस्टम है, बोलने से रिलेटेड है ना, तो फिर बोल के आएगी. कंसीडरिंग अ लैंग्वेज एज अ कंस्ट्रक्शन. देखें कहते कंसीडरिंग अ लैंग्वेज एज अ कंस्ट्रक्शन ऑफ अ वोकल सिंबल. वोकल सिंबल जो माउथ से हम प्रोड्यूस करते हैं, जो आर्टिकुलेटरी फोनेटिक्स में स्पेशली साउंड्स को बताया जाता है क्योंकि तुम कैसे साउंड प्रोड्यूस, कहाँ से प्रोड्यूस होती है, मैनर ऑफ आर्टिकुलेशन क्या है, प्लेस ऑफ आर्टिकुलेशन क्या है. इन प्लेस ऑफ आर्टिकुलेशन वी से वॉइस्ड एंड वॉइसलेस साउंड, जिसको हम बोलते हुए हमारे वोकल कॉर्ड वाइब्रेट करें, वो क्या होगी, वो साउंड वॉइस्ड होगी. जिसको वाइब्रेट नहीं करते, बोलते हुए वाइब्रेट ना करें, वो वॉइसलेस होगी. तो वॉइसलेस साउंड कौन सी है, वॉइस कौन सी है, मैनर क्या है, प्लोसिव है, अफ्रीकेटिव है, फ्रीकेटिव है, या ये अल्वीलर साउंड है, या विलम साउंड है, या पैलेटल साउंड है, या डेंटल साउंड है, नेजल साउंड है. तो वो सारी साउंड्स जो हैं वो उसका नॉलेज जो है वो हमें हासिल करना पड़ेगा इन अ वे टू प्रोड्यूस गुड लैंग्वेज. खास साउंड कहाँ से प्रोड्यूस होती है, सा साउंड कहाँ से प्रोड्यूस होती है, ठा कहाँ से प्रोड्यूस होती है. इफ वंस यू प्रोड्यूस, वंस यू एबल टू प्रोड्यूस, यू आर स्पीकिंग अकॉर्डिंग टू द फोनेटिक्स फोनोलॉजी एंड फोनेटिक्स रूल. फोनोलॉजिकल रूल और फोनेटिक्स रूल के मुताबिक बोलेंगे तो वो लैंग्वेज ठीक होगी. कुछ लोग बड़ी अच्छी कोशिश करते हैं फोनेटिक्स के मुताबिक बोलते हैं और बड़ा दुश्वारी से बोलते हैं. एनी हो, स्टाइल जो है वो कोई भी हो सकता है. You are not bound to follow any style. हर कंट्री ने आप अपनी अपनी इंग्लिशिस एक टॉपिक है. अगर आप लिंग्विस्टिक पढ़ें तो उसके अंदर होता है इंग्लिशिस हर लैंग्वेज की. डेविड क्रिस्टल ने कहा कि एवरी कंट्री हैज हिज ओन लैंग्वेज, हिज हर ओन लैंग्वेज. यानी हर कंट्री की अपनी लैंग्वेज है. इंडियन लैंग्वेज, इंडोनेशियन लैंग्वेज, ऑस्ट्रेलियन लैंग्वेज, उसने एक नया सब्जेक्ट निकाल दिया उसने इंग्लिशिस. पाकिस्तानी लैंग्वेज, पाकिस्तान जो है वो भी अपना कॉर्पस लिंग्विस्टिक पे वर्क कर रहे हैं और वो भी अपनी इंग्लिश का दर्जा ले लेंगे. तो हर कंट्री की अपनी इतना ओखा होने की ज़रूरत नहीं है कि हम इतने अपने मुंह को बनाएंगे तो फिर ही बोलेंगे. आपका अपना एक्सेंट हो सकता है, दैट विल बी यूनिक एक्सेंट, पाकिस्तानी एक्सेंट.
सर एक्सक्यूज मी माई जो माजिदा हैं आई थिंक ग्रुप में वो अप्रूवल के लिए मैसेज कर रही हैं ग्रुप में बार बार यस काफी बता दिया करें वेलकम हाँ जी अप्रूवल वेलकम बैक वेलकम बैक पता नहीं चला और हम स्टूडेंट की ड्यूटी लगाते हैं कि वो बता दिया करें एक दूसरे का ख्याल किया करें वी एक्चुअली वांट टू डिस्टिंग्विश ऑरल फ्रॉम रिटन ठीक है लैंग्वेज को आप रिटन ना समझें कि बस ये रिटन है नेचुरल फिनोमिना यही है कि लैंग्वेज बच्चा एक्वायर करता है पहले वो सुनता है उसके बाद बोलता है वो लिखना शुरू नहीं कर देता आप बच्चे को सारी उम्र लिखवाने से शुरू करें वो कभी लैंग्वेज नहीं बोलेगा सो द नेचुरल फिनोमिना टू लर्न लैंग्वेज इज थ्रू लिसनिंग एंड स्पीकिंग सो व्हाई आर यू बॉन्डिंग द स्टूडेंट्स दे शुड राइट फर्स्ट सो मेक देम टू राइट टू स्पीक समथिंग लेट देम हियर लेट देम लिसन टू द नेटिव स्पीकर्स Then we'll try to imitate, copy what they are saying. उसके बाद वो वैसा बोलने की कोशिश करें और वो लर्न कर जाएंगे लैंग्वेज फिर कल्चर कल्चरल बेस भी होती है कल्चर को भी हम फिर सीखना पड़ेगा फॉर एग्जाम्पल आई से टूडे आई वेंट टू द पब एंड एंजॉयड अ लॉट अब मैं कहूँ कि कल मैं पब गया और वहाँ मैंने बड़ा इंजॉय किया अब आपको पब का मतलब ही नहीं पता तो यू विल बी कन्फ्यूज ये उनका कल्चरल वर्ड है जहाँ पे वो नाचते हैं डांस करते हैं म्यूजिक बजाते हैं In other words, we can say that spoken language is origin of language. Yani spoken language jo hai, wo origin of language hai. Yani log ye bhi kehte hain. Wo sari theories hain. See the fact that children grow in learning and speaking language orally before learning to write. Even in this modern age, some people still cannot write, but they can communicate with language. अब बहुत सारे लोग हैं उन बेचारों को लिखना नहीं आता लेकिन वो बड़ी अच्छी लैंग्वेज बोल लेते हैं मैं बहुत सारे मैं इस्लामाबाद में गया तो वहाँ नमल यूनिवर्सिटी से मैंने स्पोकन लैंग्वेज 2002 में मैंने डिप्लोमा किया था एंड आई नो देयर वाज वन ऑफ शॉप आई जस्ट वेंट देयर आई वाज इंटरेस्टेड टू बाय परचेज वन ऑफ डिक्शनरी ऑक्सफर्ड एडवांस लर्नर ऑक्सफर्ड डिक्शनरी आई जस्ट वेंट देयर एंड द पर्सन सिटिंग ओवर देयर ही स्टार्टेड communicating started speaking a very beautiful language he was speaking very good english and I asked that why are you speaking you are a shopkeeper you are speaking very good language he said that I spent some time in canada so over there I learned this language and I'm totally illiterate person I don't know anything about it if you say that to write something I'm unable to write but I can speak very good english and I saw he was talking very good english wo badi achhi language bol raha tha तो ये अगर ऐसा होता कि बस पढ़े लिखे ही इंग्लिश बोल सकते हैं तो फिर वो अनपढ़ ना बोल सकता तो इट मीन लैंग्वेज जो है वो स्पोकन से रिलेटेड है पहली चीज तो ये ऑन द अदर हैंड राइटिंग अ रिटन लैंग्वेज इज द बेस्ट थॉट एज अ रिटन रिप्रेजेंटेशन ऑफ द लैंग्वेज वन ऑफ द डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक बिटवीन ओरल एंड रिटन लैंग्वेज इज दैट रिटन लैंग्वेज टेंड टू बी प्रिस्क्रिप्टिव वाइल ये गौर से ये लफ्ज कल वाला जो मैंने आपको बताया था प्रिस्क्रिप्टिव और डिस्क्रिप्टिव रिटन लैंग्वेज हमेशा कन्वेंशनल है ट्रेडिशनल है और प्रिस्क्रिप्टिव ग्रामर को जाहिर करती है मॉडर्न अप्रोच टू लर्न लैंग्वेज टू डिस्क्राइब द लैंग्वेज जैसी है आती है वैसी बोले आप लिंग्विस्ट हैं तो कभी गलती नहीं निकालेंगे कैन आई गो टू वॉशरूम मेरा ख्याल है कि आप जा सकते हैं वॉशरूम तो अगर तो आप ने नेटिव स्पीकर को सुना है आपको कोई एक्सपोजर है आप वहाँ गए हैं आपने नेटिव स्पीकर तो आप ये भी सोचेंगे कि वो कैन भी यूज़ करते हैं एमबीए की जगह अगर मैं कोई ट्रेडिशनल टीचर हूँ तो मैं फौरन गलती निकालूंगा ओ भाई यहाँ पे मे लगना था आपने कैन लगा दिया है वो ट्रेडिशनल ग्रामर है वो प्रिस्क्रिप्टिव है वो रूल इम्पोज करती है वो सर्टन रूल रेगुलेशन नॉर्म्स के मुताबिक आपको सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट और उसे बनाना पड़ता है जबकि जो मॉडर्न लिंग्विस्ट हैं जो मॉडर्न लैंग्वेज है जो डिस्क्रिप्टिव है उसमें जिस डिस्क्राइब किया जाता है जैसी लैंग्वेज हो वैसे उसको डिस्क्राइब करना है आपने गलतियां नहीं निकालनी लेट देम टू टॉक उसे बोलने दें वो कहते हैं ना आजकल वो कहते हैं ना बोलने दें वो जैसी बोलता लैंग्वेज एक दफा वो स्किल सीख ले
later they will be taught about grammar. On one of the difference in the characteristic between the oral and written language is that oral जो है वो क्या है descriptive है और जो written है वो conventional है, वो idea, वो rule impose करती है भाई ऐसे ऐसे लिखें. Written इसीलिए हम बोलते वक्त बहुत सारी गलतियां कर देते हैं grammar की, लेकिन हम एक दूसरे को, लेकिन हमें पता चल जाता है. As long as we are understanding we try. अगर हम कुछ पढ़े लिखे लोग हैं तो हम किसी को उसे रोकेंगे नहीं भाई यहाँ तुमने ये कर दिया यहाँ. One of the difference in characteristic between oral and written language is that written language tend to be prescriptive. What one think it is a language ought to be and but oral spoken language is not prescriptive. अब oral prescriptive नहीं है. अब किसी बंदे ने गलती कर दी है, do की जगह पे उसने does not लगा दिया है, तो आप फौरन उसे रोके यार यहाँ पे do नहीं does not आना था. So that looks ridiculous as well. थोड़ा सा रेडिकुलस सा भी लगता है कि उसे रोक के आपको समझ आ गई बस ठीक है. आई ईट राइस, यू ईट ब्रेड. द गॉड्स ईट ब्रेड एंड चीज. हैव यू एवर क्रिएटेड आर हर्ड दिस पॉसिबल सेंटेंस बिफोर. दे ईट ग्रास. आई ईट राइस, यू ईट ब्रेड. द गॉड ईट चीज. They eat grass, eat and so on. How many times can you repeat the words eat in the sentence? How long can you make the sentence? The answer is, it is infinite. यानी हमारी language जो है वो infinite है. उसमें बहुत सारे आप एक तो recursive method use कर सकते हैं बार बार किसी चीज़ को. ये language की characteristic है वो recursive है. उसमें हम बहुत सारी कुछ चीज़ों को repeat भी कर लेते हैं एंड दिस बट और इस तरह बहुत सारी चीज़ों को मिला के एक स्ट्रक्चर को. लैंग्वेज के दो स्ट्रक्चर होते हैं, एक है उसका सरफेस स्ट्रक्चर और एक डीप स्ट्रक्चर. हु विल टेल मी व्हाट इज डिफरेंस बिटवीन डीप स्ट्रक्चर एंड सरफेस स्ट्रक्चर. इफ समबडी आस्क्स, देयर इज टू स्ट्रक्चर इन लैंग्वेज, वन इज डीप स्ट्रक्चर एंड वन इज सरफेस स्ट्रक्चर. नॉम चॉम्स्की ही पॉइंटेड आउट डीप स्ट्रक्चर एंड सरफेस स्ट्रक्चर. मॉडर्न लिंग्विस्ट He says, in language there is a deep structure and surface structure. Language के पीछे एक structure होता है subject plus verb plus object. ये उसका structure है ना, subject, verb, object. अब उस structure की मदद से हम बहुत सारे language बना लेते हैं. मिसाल के तौर पर I go for a walk. अब मेरे पीछे structure क्या है, subject plus verb plus object. ये उसका deep structure. But on the basis of the deep structure, I can form many sentences. I do not go for a walk. Do I go for a walk? How do I go for a walk? I'll keep on making sentences on the basis of deep structure. So here is a deep structure as well as surface structure. Surface structure can be formed on the basis of the deep structure. Surface structure किसकी जगह, किसके through form होते हैं? Deep structure की जगह, उसकी help से. So here is दो तरह के लैंग्वेज के अंदर स्ट्रक्चर होते हैं. नोट कर लें, डीप स्ट्रक्चर. सर ये दोबारा बताइएगा जरा, डीप और सरफेस. बताता हूं, सरफेस स्ट्रक्चर. अच्छा लैंग्वेज का एक मिनट, लैंग्वेज के दो स्ट्रक्चर हैं, एक है डीप स्ट्रक्चर, एक है उसका. मिसाल के तौर पर मैं एक सेंटेंस लिखता हूँ, कोई सेंटेंस आप बोलिए जिसमें सब्जेक्ट प्लस वर्ब ऑब्जेक्ट है, कोई बोल. ही टीचेस इंग्लिश. इसका एक स्ट्रक्चर है इस फिक्रे का, सेंटेंस सब्जेक्ट प्लस वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट. He teaches English. अब इसकी जगह पे मैं जितने सेंटेंस इसका डीप स्ट्रक्चर जो पीछे है, जो इसका स्ट्रक्चर है सब्जेक्ट प्लस वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट, यानी इसके अंदर क्या है, अगर मैं इसको ब्रेक डाउन करूं मजीद तो इसके अंदर से क्या निकलेगा. इसके अंदर से निकलेगा ही टीचेस नाउन. ठीक है, ये नाउन है और फिर टीचेस जो है ये वर्ब है और फिर जो है ये ऑब्जेक्ट है.
यानी ये उसके इसका स्ट्रक्चर है, सब्जेक्ट प्लस वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट, इसको ऐसे भी कह सकते हैं सब। इसकी बेस पे जितने सेंटेंस आगे मैं बनाऊंगा, ही डज नॉट टीच इंग्लिश, डज ही टीच इंग्लिश, हाउ डज ही टीच इंग्लिश, ही टीचेज इंग्लिश, सो वट एवर आई एम फॉर्मिंग सेंटेंस, दीज सेंटेंसेज आई एम फॉर्मिंग ऑन द बेसिस ऑफ द डीप स्ट्रक्चर। तो जो जितने आगे बन रहे हैं वो सारे सरफेस स्ट्रक्चर हैं, सो दे आर फॉर्म्ड ऑन द बेसिस ऑफ द डीप स्ट्रक्चर। हर सेंटेंस के पीछे उसका डीप स्ट्रक्चर, हर लैंग्वेज के पीछे उसका एक डीप स्ट्रक्चर होता है। तो दैट कंसेप्ट वॉज गिवन बाई नॉम चॉम्स्की, विल डिस्कस इन डिटेल, एक इसकी असाइनमेंट लहजा से रखेंगे। इसको इतनी समझ आ गई है तो काफ़ी है, आइडिया आपके मन माइंड में आ गया। ये हो नेक्स्ट स्लाइड देखिए। Indeed, we create and heard new sentences in our language all the times in our everyday communication. Even we may have created and heard a sentence they had never been spoken or heard. मुझे आप एक सेंटेंस बता दें, मैं आपको पूरा थीसिस लिख दूंगा। आप मुझे एक सेंटेंस दे दें, मैं 5000 वर्ड का ऐसे लिख सकता हूं। ये है लैंग्वेज की प्रोडक्टिविटी। इवन कि ऐसी चीजों के बारे में डिस्कस कर सकता हूं जिसको मैंने नहीं देखा। ये लैंग्वेज की एक क्रिएटिविटी है। Even we may have created and heard a sentence, that had never been spoken or heard. ऐसी चीज़ों के बारे में भी हम डिस्कस कर लेते हैं। ये ह्यूमन लैंग्वेज की करेक्टरिस्टिक भी है। दिस इज बिकॉज अ लैंग्वेज इज क्रिएटिव, क्योंकि लैंग्वेज एक प्रोडक्टिव है, क्रिएटिव है, वो चीज प्रोड्यूस कर सकती है। होप यू गॉट द पॉइंट। नेक्स्ट देखें, एक और करेक्टरिस्टिक है, लैंग्वेज इज द मीन ऑफ कम्युनिकेशन। कल मैंने बताई थी एक डेफिनेशन कि लैंग्वेज जो है वो अक्यूमुलेशन है शेयर्ड मीनिंग का। उसके लिए क्या चाहिए? कोऑपरेशन चाहिए, अंडरस्टैंडिंग चाहिए, लिसनिंग चाहिए, स्पीकिंग चाहिए, यानी इट इज अक्यूमुलेशन ऑफ द शेयर्ड मीनिंग्स। लैंग्वेज, लैंग्वेज इज ओनली वन अमंग एन अदर मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, बट इट इज द मोस्ट परफेक्ट मीन ऑफ कम्युनिकेशन पोजेस्ड बाय द ह्यूमन बीइंग्स। हमारे पास जो लैंग्वेज है वो एनिमल्स के पास नहीं। एनिमल बेचारे बड़े लिमिटेड, उनको एक जगह से बांध के दूसरी जगह बांध दे तो उसे पता ही नहीं चलता कि मैं कहाँ से आया हूँ। अब एक जगह से उसे दूसरी, उसकी मेमोरी बड़ी लिमिटेड है, भूल जाता है। बट ह्यूमन बीइंग ही कैन रिमेम्बर, ही और शी कैन रिमेम्बर वेरी यू नो इवन ओल्ड थिंग्स। इवन के जब डेथ होती है, बाज़ लोग जो हैं वो अपने बचपन के फ्रेंड्स को याद कर लेते हैं, उनके नाम बोलते हैं। इवन के 90 साल का जो बूढ़ा शख्स है वो अपने रिलेटिव्स को याद कर लेता है, अपने बचपन के साथियों को याद कर लेता है। तो ये है इंसान की मेमोरी की पावर। लैंग्वेज इज ओनली वन अमंग एन अदर मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, बट इज द मोस्ट परफेक्ट मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन पोजेस्ड बाय ह्यूमन बीइंग। द यूज ऑफ लैंग्वेज एज अ मीन ऑफ कम्युनिकेशन इज व्हाट distinguish animal communication from the communication among human being. Main चीज जो humans को और animal को difference कर हमारा difference बताती है वो यही है कि हमारी language productivity रखती है, creativity रखती है, और displacement है उसके अंदर, और उसके अंदर duality है, उसके अंदर arbitrariness है, उसके अंदर मिनट से हम past present के बारे में भी बात कर सकते हैं हम, लेकिन वो बेचारा एक limited memory लिए हुए है। और यही जो है कम्युनिकेशन, क्योंकि वो बोल नहीं सकता, वो रिएक्शन दे सकता है। जैसे आप उसे मारेंगे तो वो चीखेगा, आप उसे मारेंगे या कोई उसे तकलीफ पहुंचाएगा। लेट्स सपोज आपने देखा होगा कि जैसे कैट जो है वो हैंस जो अक्सर होती हैं, हमने रखी होती हैं गांव में अक्सर, तो वो जब जैसे कैट उनके पास आए, उनको खाने की कोशिश करे, तो उसका रिएक्शन दे देते हैं। वो क्या बता रहे होते हैं? वो भी एक लैंग्वेज दे रहे हैं कि भाई मुझे खतरा है, ये जो है इंट्रूडर या जो भी आया है ही इज गोइंग टू ईट मी, तो वो उसका रिएक्शन दे देगा, वो बोल के नहीं बता सकता। इन मोस्ट सोसाइटीज ऑफ द कल्चर देयर आर फेबल्स, यानी कुछ स्टोरीज होती हैं, उसमें कहते हैं मुर्गे बातें करते हैं, वो जस्ट मिथोलॉजीज हैं। दीज आर मिथोलॉजी, इट इज नॉट पॉसिबल दैट ह्यूमन बीइंग एक्सेप्ट ह्यूमन बीइंग लाइक दीज थिंग और टॉकिंग लाइक बत्तख बातें करती,
भैंस बातें करती, ये मिथोलॉजीज में बताई जाती है, लेजेंड्स एटसेट्रा, वेयर वी आर टोल्ड दैट द एनिमल डू प्ले स्पीकिंग रोल, कि एनिमल जो है वो स्पीकिंग का रोल भी अदा करते हैं उसमें, एंड नॉट ओनली अमंग द देमसेल्फ बट आल्सो विद द ह्यूमन बीइंग, वो अपने एक दूसरे के साथ भी और ह्यूमन के साथ भी बातें करते नजर आएंगे आपको। मैं यहाँ पे एक बात बताता हूँ, विलिंग सस्पेंशन ऑफ डिसबिलीव, एंड दैट वॉज कॉइंड बाय सैमुअल टेलर कॉलरिज, he says that a willing suspension of disbelief, we just suspend our belief and for the moment suspend our belief and started watching the movies, and we know that movie here protagonist or hero can't beat 20-50 people, he's having one sword and fighting with the 50 people, is it possible, ek banda 50 logon ko talwaron ke sath maar raha ho, it is totally imaginary story, nobody, we being a rational human being, we can't watch this movie. अगर हम rational human being हैं और हम ये जानते हैं कि एक बंदा तो दो बंदों के साथ नहीं लड़ सकता थी, ये 50 बंदों को मार रहा है, हम क्या करते हैं, willing suspension of disbelief, हम for the moment अपना belief, जो rational belief, उसको छोड़ देते हैं, फिर उसे movie को watch कर लेते हैं enjoyment के लिए, उसने ये बताया था Samuel Taylor Coleridge. But can be fables, ऐसी फैबल्स मौजूद हैं, स्टोरीज मौजूद हैं जिसमें एनिमल्स बात करते और ये पुरानी स्टोरीज हैं, ऐसा नहीं है। वेल ह्यूमन बीइंग कम्युनिकेट विद लैंग्वेज, इट इज अ बिलीव दैट द एनिमल सिंपली कम्युनिकेट विद देयर इंस्टिंक्ट, बट हिज बिलीव हैज बट दिस बिलीव हैज नॉट बीन प्रूव्ड एम्पिरिकली, ये बिलीव जो एम्पिरिकली का मतलब होता है कि किसी को प्रैक्टिकली देखना, मिसाल के ये स्टेपलर जो है, हाँ भाई ये कैसे खुलता है, अगर मैं ये कहूँ ये भाई ऐसे खुलता है और इसको इसके अंदर ये इसकी पिन्स हैं और इस पिन्स को मैं ऐसे डालूंगा और इसके बाद इसे बंद करूंगा तो ये वर्क करेगा, इट्स एम्पिरिकल। सो व्हेन यू लर्न नॉलेज बाय डूइंग, उसको कहते हैं एम्पिरिकल लर्निंग, एम्पिरिकल लर्निंग। तो हम एम्पिरिकली इसे इम्प्रूव नहीं कर सकते प्रैक्टिकली कुछ देख के कि हमारे सामने भी जानवर बोल रहे हैं। What is linguistic? Linguistic is a scientific, systematic, scientific study of language. ये लैंग्वेज की जितनी भी लैंग्वेजेस हैं उनका साउंड स्ट्रक्चर क्या है, साउंड स्ट्रक्चर मीनिंग क्या है, उसकी जनरल स्टडी है, कोई खास लैंग्वेज नहीं, जितनी भी लैंग्वेज ह्यूमन लैंग्वेज एज अ जनरल उसकी स्टडी है। द सब्जेक्ट मैटर ऑफ द लिंग्विस्टिक, इसकी अपनी थीरीज हैं, इसके अपने मेथड्स हैं और अप्लाइड लिंग्विस्टिक में इस्तेमाल होते हैं, ये एक साइंटिफिक सब्जेक्ट है, इट इज़ नॉट लिटरेचर, लिटरेचर इज समथिंग एल्स, उसमें आप गप लगाएं जितनी मर्जी अपने पास से लिख दें, इट इज़ अ टोटली साइंटिफिक अप्रोच, ये एक साइंटिफिक अप्रोच है, इसकी थीरीज हैं और इसकी जो डिग्री है वो ज़्यादा डिमांडेड है, अगर आप देखें तो मार्केट में इसकी बहुत वैल्यू, क्योंकि ये एक उभरता हुआ नया फील्ड है, न्यूरो लिंग्विस्टिक, साइको लिंग्विस्टिक, सोशियो लिंग्विस्टिक, कॉर्पस लिंग्विस्टिक, स्टाइलिस्टिक्स, अब लिटरेचर को भी अपने अंदर क्लब कर रहा है, अपने अंदर ले रहा है, आप एमफिल लिंग्विस्टिक करें तो उसके साथ साथ क्या होता है, आप स्टाइलिस्टिक में थीसिस लिख लें तो आप समझ लें लिटरेचर को भी आपने अपने अंदर ले लिया, कॉर्पस लिंग्विस्टिक में वर्क करें। द सब्जेक्ट मैटर्स ऑफ लिंग्विस्टिक इज लैंग्वेज, traditionally linguistic studies are language as a formal system consisting of the four main branches, haan ji iski four main branches hain, yani kya kya kehta hai ji, known as a macro linguistic, beside the linguistic study which are supposed as an interdisciplinary field of study that identify and investigates offer solutions through the language related real life problem called macro linguistic और अप्लाइड लिंग्विस्टिक, यानी मैक्रो लिंग्विस्टिक उसमें आप जो बेसिक लैंग्वेज के जो प्रॉब्लम है माइक्रो लिंग्विस्टिक में देखते हैं, लेकिन जो अपनी प्रॉब्लम को जब रियल लाइफ में मीन टू से जब आप उसको अप्लाई करते हैं तो वो उसको माइक्रो या एक दूसरा नाम दिया गया, या उसको कहते हैं इंटरडिसिप्लिनरी फील्ड। इंटरडिसिप्लिनरी का मतलब होता है कि एक डिसिप्लिन से दूसरे डिसिप्लिन को भी अपने अंदर ले लेना, linguistic is a interdisciplinary and how it's gonna be interdisciplinary when it involves other field inside it,
how it's gonna be interdisciplinary when it study neurology, when it study about psychology, when it study about sociology, when it also take inside it other fields, sociology, psychology, neurology, anthropology, computer. तो इस तरह की बहुत सारी फील्ड जब ये अपने अंदर ले लेती है, ले लेता है लिंग्विस्टिक, तो उसमें कहते हैं इंटरडिसिप्लिनरी फील्ड। और ये लिंग्विस्टिक के अंदर ये पावर है कि बहुत सारी फील्ड को अपने अंदर ले लेता है, क्योंकि हर बंदे को लैंग्वेज का प्रॉब्लम होता है, तो जिस जिसको प्रॉब्लम आएगा वही इसकी फील्ड के अंदर आ जाएगा। इस देयर फॉर इट्स कॉल्ड इंटरडिसिप्लिनरी फील्ड, इट्स इन्वॉल्विंग अदर फील्ड इन इट्स फील्ड। उसके बाद देयर आर आल्सो सम अदर लिंग्विस्टिक ब्रांचेस। ये देखें, ये आपके सामने बहुत सारी ब्रांचेस हैं, हम इनको जरा देखते हैं। आई टेल यू, हमारे पास माइक्रो लिंग्विस्टिक है और हमारे पास मैक्रो लिंग्विस्टिक है। अब माइक्रो लिंग्विस्टिक में हमारे पास क्या क्या चीज है, ये नीचे देखें, फोनोलॉजी है, मॉर्फोलॉजी है, सिंटैक्स है और सिमेंटिक्स है। सिमेंटिक्स का मतलब होता है मीनिंग, इसमें मीनिंग को फाइंड किया जाता है, मीनिंग। शी लव्स हर बॉयफ्रेंड, कैसे आप इसको करेंगे डिफरेंशिएट कि वो अपने बॉयफ्रेंड से प्यार करती है या किसी अपनी फ्रेंड के बॉयफ्रेंड से। सो फॉर दैट वी नीड द नॉलेज ऑफ सिमेंटिक। कलरलेस डीप आइडिया, स्लीप फ्यूरियसली, इस तरह का एक नोम चॉम्स्की ने एक सेंटेंस बताया था कि ग्रामेटिकली ये ठीक है लेकिन इसको सिमेंटिकली ये ठीक नहीं है, उसको सिमेंटिक वाइज भी। फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूं आई ईट मिल्क, ग्रामेटिकली ठीक है, सिमेंटिकली ठीक नहीं है। सर जैसे वो ये भी कहते हैं, मैं बोल रही हूँ आई लव चिकन, ऐसे भी ना, यानी कोई भी ऐसी चीज जो जो सेंस जो है वो आपको ग्रामेटिकली सेंस तो दे दे लेकिन वो जो अकॉर्डिंगली कि उसका मीनिंग क्या है बन रहा है वो एम्बिगुअस बना दे, तो वहाँ पे हमें स्टडी की ज़रूरत होती है सिमेंटिक की। हम उसमें फिर सिचुएशनल मीनिंग देखते हैं, कॉन्टेक्चुअल मीनिंग देखते हैं, फिर हम वो मीनिंग कौन सा वहाँ पे इस्तेमाल होना है वो देखते हैं, और उसमें उसने सिमेंटिक आपको दे दिया लिंग्विस्टिक ने, भाई आप सिमेंटिक पढ़े फिर आपको इन चीज़ों का पता चलेगा। फिर उसके बाद सोशियो लिंग्विस्टिक, सोसाइटी और लैंग्वेज की स्टडी, सोशियोलिंग्विस्टिक। साइकोलॉजी, साइकोलिंग्विस्टिक, साइकोलॉजी की स्टडी और प्लस लैंग्वेज की स्टडी, के लैंग्वेज जो है वो साइकोलॉजी पे कैसे कैसे असरात छोड़ती है। न्यूरोलिंग्विस्टिक, ब्रेन की, ब्रेन के अंदर हमारे दो पार्ट्स बड़े प्रोमिनेंट हैं, एक है ब्रोकाफेजिया, एक राइट साइड ऑफ माइंड होता है, एक लेफ्ट साइड ऑफ माइंड होता है। न्यूरोलिंग्विस्टिक में हम स्टडी करते हैं व्हाट इज ब्रोकाफेजिया। ये दो चार्ल्स ब्रोका था और एक वर्नकी था, ये दो साइंटिस्ट थे और इन्होंने माइंड को दरियाफत किया, एक लेफ्ट साइड ब्रेन होता है, एक राइट साइड ब्रेन होता है, एक लर्निंग से रिलेटेड होता है, एक परसीव करता है, एक अंडरस्टैंड करता है, तो इस तरह का उसने कंसेप्ट दिया था, वर्नकी फेजिया और ब्रोका फेजिया। अब ये माइंड की जो स्टडी है उसको न्यूरोलिंग्विस्टिक में हम स्टडी करते हैं। एंथ्रोपोलॉजिकल लिंग्विस्टिक, हिस्ट्री ऑफ लैंग्वेज को हम देखते हैं, लैंग्वेज ह्यूमन बीइंग किस तरह रिलेटेड है लैंग्वेज के साथ, लैंग्वेज एक्विजिशन, लैंग्वेज कैसे एक्वायर होती है, ये बड़ी मुसीबत है। लेक्सिकोलॉजी, फ्रेज और इडियम्स के मीनिंग क्या है इसमें ये देखते हैं, और कंपैरेटिव हिस्टोरिकल लिंग्विस्टिक, यानी अगर हम इन चीजों को देखेंगे तो ये ओवरऑल लिंग्विस्टिक नहीं है, ये एस्पेक्ट्स हैं उनके। लिंग्विस्टिक खुद बहुत वसी है, लिंग्विस्टिक की फील्ड जो है वो सारी फील्ड से ज्यादा वसी है, लिटरेचर से तो बहुत वसी है। लेट्स सी फर्दर, अब यहाँ पे देखें थोड़ा थोड़ा डिस्कस किया हुआ है। फर्दर मोर वी विल मेयरली डिस्कस अबाउट द मैक्रो लिंग्विस्टिक, क्या इसमें हम देखेंगे, विच आर रिलेटेड टू द प्योर लिंग्विस्टिक स्टडीज सच एज फोनोलॉजी। व्हाट इज फोनोलॉजी, लास्ट डे वी डिस्कस्ड अबाउट फोनोलॉजी एंड फोनेटिक्स। व्हाट इज फोनेटिक्स, व्हाट इज फोनोलॉजी, हु विल टेल मी इन सिंपल वर्ड,
Sir, phonology is relevant to the sounds like awaze, or phonetic is relevant how the sound is produced. You are going to tell me the difference. I'm talking about the phonology. So what is phonology according to you? In phonology, what do we study? Do we study about the sounds? Sounds only? Sounds of one language. Specific language. Sound of specific language. Sounds in specific language. For example, if we are going to study phonetics, we'll study general sound our mouth can produce. And our mouth is a factory to produce endless sound. So you will be totally confused whether these sounds are used in English, Urdu, Punjabi or not. You will be totally confused. अगर आप just sound की study कहेंगी तो फिर आप और field में चलेंगी. But when you study that, it is a study of the specific language. Phonology is the study speech sounds of specific language. We study the sounds of the specific language. हम किसी खास language की study करते हैं, यहाँ पे भी यही लिखा होगा. Study of the speech sounds and their patterns of specific language. आगे देखें, यानी यहाँ पे खास किसी लैंग्वेज की स्टडी करते हैं. यानी बाज़ का लोग फोनेटिक्स और फोनोलॉजी को जनरली ही समझ लेते हैं, लेकिन ये दोनों डिफरेंट फील्ड्स हैं. मॉर्फोलॉजी द स्टडी ऑफ द वर्ड कंस्ट्रक्शन ऑफ वर्ड, कैसे वर्ड फॉर्म होता है, कैसे इन्फ्लेक्शनल मॉर्फीम कौन से हैं, बाउंड मॉर्फीम कौन से हैं, फ्री मॉर्फीम कौन से हैं, कौन से मॉर्फीम हम लगाएं तो वो मीनिंग ही चेंज कर देते हैं. कुछ जो हैं वो ग्रामर को चेंज कर देते हैं, पार्ट ऑफ स्पीच चेंज कर देते हैं. कुछ जो हैं वो सेम रहते हैं, जो मर्जी करते जाएं वो सेम रहते हैं. तो ये सारी स्टडी जो है हम मॉर्फोलॉजी में स्टडी करते हैं. द स्टडी ऑफ द वर्ड एंड द वर्ड फॉर्मेशन. सेंटेक्स क्या है, एक सेंटेंस कैसे फॉर्म होता है, किस रूल के मुताबिक फॉर्म, हम उसको स्टडी करते हैं सेंटेक्स के अंदर. नॉन फ्रेज, वर्ब फ्रेज, एडवर्बियल, और वो सारा स्ट्रक्चर बनाते हैं और उसको फाइंड करते हैं उसका स्ट्रक्चर. ये क्या है, ये हम सेंटेक्स में स्टडी, ये भी आपके कोर्स में, ये सारी असाइनमेंट में आपको करवाऊंगा. सिमेंटिक द स्टडी ऑफ द मीनिंग्स, ये हमने देखा पहले. ये अगर व्हाट इज लिंग्विस्टिक आपसे पूछ लें तो ये सारी चीजें एक्सप्लेन करनी पड़ेंगी. उसके बाद है मीडियम. अ लैंग्वेज इज डिस्क्राइब एज अब्स्ट्रैक्शन बेस्ड ऑन द लिंग्विस्टिक बिहेवियर ऑफ द यूजर. अब लैंग्वेज जो है ये अब्स्ट्रैक्ट है, आप इसको टच तो नहीं कर सकते. इट्स जस्ट अब्स्ट्रैक्शन. व्हाट एवर कैपेसिटी एंड एबिलिटी आई हैव इन माई माइंड, यू पीपल कांट सी टू व्हाट एक्सटेंट आई हैव एबिलिटी इन माई माइंड टू स्पीक, टू कम्युनिकेट, टू रिफ्लेक्ट, टू टॉक. You can't touch it. You can just feel from my conversation or discourse. आप मेरी conversation और discourse से जज कर सकते हैं इतना कि इसके सर के पास इतनी language है, ये knowledge है, लेकिन जो है वो तो abstract है ना. You can't touch it. इसे abstract कहते हैं. Language is described as abstractions. Abstractions are based on the linguistic behavior of its user. All normal children of the races learn to speak language their community. So speech has often been seen as a primary medium of language. ये primary medium क्या है? Speech होता है. Speech primary. The abstract system which is a language can also be realized as writing. However, although speech and writing have much in common, they are not to be equated or hierarchically ordered. Writing और है वो graphological system है, और ये जो है वो फोनोलॉजिकल सिस्टम है बोलने से रिलेटेड. बिटवीन लैंग्वेज एंड इट्स मीडियम. लैंग्वेज अब्स्ट्रैक्शन, मीडियम कंक्रीट, स्पीच एंड राइटिंग. ये यहां पे डिफरेंस बताया गया इनका, ये देखते हैं. द मेन डिफरेंस बिटवीन द स्पीच एंड राइटिंग, कंपोज्ड ऑफ साउंड, इसमें साउंड को देखा जाता है. और टोटल इंग्लिश में कितनी साउंड हैं? 44 साउंड. 20 वावल हैं, 24 कॉन्सोनेंट, ठीक है. और दूसरी साइड पे राइटिंग में क्या है, कंपोज्ड लेटर साइन होते हैं. मेक यूज ऑफ द पंक्चुएशंस एंड अदर ग्राफोलॉजिकल डिवाइसेस, इटैलिक्स एंड द बोल्ड एंड अंडरलाइन और सो ऑन एंड सो फोर्थ, इस तरह की कुछ चीजें होती हैं. जबकि उसमें क्या है, प्रोड्यूस एफर्टलेसली, नो टूल रिक्वायर्ड, यू हैव टू यूज योर माउथ टू प्रोड्यूस साउंड. If you learn phonetics and phonology, you know the rules of phonetic phonology, you will speak accordingly. If you don't know, you will speak plainly. आप
फिर क्लियरली बोलेंगे बगैर किसी रूल रेगुलेशन। आप ये नहीं कहेंगे खा साउंड जो है वो सॉफ्ट पैलेट से प्रोड्यूस होती है, यू विल नॉट से कैट, यू विल से कैट, आप सीधा कैट ही कह दें, इतना कौन अब करे जी खैट, आई लव खैट। ये खा साउंड जो है ये सॉफ्ट पैलेट के थ्रू प्रोड्यूस होती है, व्हेन योर सॉफ्ट पैलेट टचेस योर बैक ऑफ द माउथ इट्स नोन एज खा साउंड। We'll see all these sounds. Relatively permanent, transitory, temporarily. उसके बाद perceived by the ear. ये दोनों की difference बताया जा रहा है. Perceived by the eyes. लिखा हुआ तो आंखों से देखा जाता है, वो ear से. Addressee absent होता है इसमें. इसमें addressee जो है वो आपके सामने होता है. मिसाल के तो मैं आपसे बोल रहा हूँ. I am just speaking to you. You are listening to me. Okay. You are my listeners. I am your speaker. I'm talking to you. इसमें हम लोगों का एक दूसरे के सामने होना जरूरी है. अब जो दूसरी साइड पे एबसेंट भी हो तो बात चल जाती है. इमीजिएटली फीडबैक भी होता है, जो मैं बोल रहा हूँ साथ साथ आप परसीव कर रहे हैं, अगर कहीं पे प्रॉब्लम होती तो आप मुझे पूछते भी हैं. तो ये क्या, इसमें इंटरप्शन भी होती है, फीडबैक डिलेड होता है कि आपने लिख के कुछ दे दिया, महीने बाद फीडबैक आएगा तो डिले होता है, उसमें इमीजिएट होता है फीडबैक. मीनिंग हेल्प बाई कॉन्टेक्स्ट, बॉडी मूवमेंट एंड जेस्चर, जैसे मैं बोल रहा हूँ साथ साथ ये जेस्चर भी दे रहा हूँ, और मैंने पीछे अपने ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव भी किया हुआ है. ऑब्जेक्टिव कोरिलेशन करने के लिए पीछे बैकग्राउंड इथन ग्रीस का लगाया. मीनिंग मस्ट बी मेड क्लियर विद इन द कॉन्टेक्स्ट, स्पॉन्टेनियस, और उसके बाद नॉट स्पॉन्टेनियस, सोच के लिखा जाता है, उसमें इम्पल्सिव जैसी आई वैसे बोल दिया. प्लान तो नहीं करता, कि पहले प्लान कर, जो प्लान करता है बिलीव में वो कभी बोल नहीं सकता. मैं प्रैक्टिकल आपको बात बताता हूँ कि एक बंदा नेचुरली खेल रहा होता है गेम तो कितनी अच्छी खेलता है. मैंने जब नई नई गाड़ी सीखी तो वो ड्राइवर मुझे जो सिखाता था तो वो हैंडल को जो उसका वो हैंडल को पकड़ के कभी वो एक साइड पर हो जाती कभी एक साइड पर हो जाती, तो मैंने उसे कहा यार मुझे नेचुरल, मैं एक नेचुरल पर्सन हूँ, मुझे खुद चलाने दो, तू साइड पे हो जाओ, आई विल ट्राई टू ड्राइव माई सेल्फ. आपने नहीं, आप मुझे डिस्टर्ब ना करें, बस आप साथ बैठे हुए हैं जो मेरा सिखाने वाला था. तो मैंने नेचुरल वे से चलाई तो मुझे फील हुआ कि आई एम लर्निंग वेल. आप नेचुरल वे में जो सीखते हैं ना उसमें जब आप ऊपर से आपको चेक एंड बैलेंस करने वाले हों, हाँ यहाँ पे इसने डाज लगाना था, इसने डू लगा दिया है, इसमें एस का इजाफा करना, वो कभी नहीं बोल पाता. अगर वो इसमें अगर वो ही इज व्हेन एवर ही सीज दैट ही इज बीइंग स्कोर्ड बाय समवन, ही और शी विल नॉट टॉक, रादर ही विल फील शाय. सो यू सी, यू जस्ट टेक इट एज अ स्पोकन, इट्स जस्ट फॉर स्पोकन, यू आर नॉट, नो वन इज गोइंग टू एवेल्यूएट यू. आप बस नेचुरल फ्लो में बोलते जाएं और बड़ी कॉन्फिडेंट इंग्लिश बोलेंगे आप. तो ये इसके लिए स्पॉन्टेनियस होना जरूरी है. डायरेक्टली एसोसिएटिव, इनडायरेक्टली एसोसिएटिव, की पॉइंट ये आगे डेफिनेशन ऑफ लिंग्विस्टिक. अच्छा एक होता है वो कंसेप्ट कल रह गया था ट्रेडिशनल ग्रामर का, और उसके बाद यूज ऑफ स्टडी ऑफ लिंग्विस्टिक, स्कोप ऑफ लिंग्विस्टिक. लिंग्विस्टिक का क्वेश्चन एक आता है कि व्हाट इज स्कोप ऑफ लिंग्विस्टिक, व्हाट इज स्कोप ऑफ लिंग्विस्टिक. अगर हमें ये क्वेश्चन आ जाए तो इसको हमने कैसे डील करना है, लिंग्विस्टिक वर्सेस ट्रेडिशनल ग्रामर, स्कोप ऑफ लिंग्विस्टिक, बड़ा मशहूर क्वेश्चन. लिंग्विस्टिक कैन बी डिफाइंड एज अ साइंटिफिक सिस्टमैटिक स्टडी ऑफ लैंग्वेज, इट इज अ साइंस इन द सेंस दैट इट साइंटिफिकली स्टडी रूल सिस्टम प्रिंसिपल्स ऑफ ह्यूमन लैंग्वेज. एक ह्यूमन लैंग्वेज का क्या ग्राफोलॉजिकल सिस्टम है, क्या मॉर्फोलॉजिकल सिस्टम है, क्या उसका फोनोलॉजिकल सिस्टम है, क्या फोनोटैक्टिक सिस्टम है, वो सारा सिस्टम जो है हम इसके अंदर स्टडी कर सकते हैं.
Let's see. Welcome back. Hope you are listening to me and I am quite audible to you. Definition of linguistic. Linguistic can be defined as a scientific systematic study of language. It is a science in a sense that it scientifically studies the rules, system and principle of human language. It's not literature, it's a language and systematic, quite systematic study. It studies the system of language, phonological, graphological, morphological, syntactic, semantic and pragmatic और ग्रामेटिकल. ये सारे सिस्टम जो है ये बहुत ज़्यादा सिस्टम बनते हैं. उन सारे सिस्टम की स्टडी करती है लिंग्विस्टिक, स्टडी करता है. हाँ जी, लिंग्विस्टिक इज यस. अनीला इज वेटिंग फॉर लिंक. ओके, लेट मी सी. वेलकम बैक. अच्छा जी, लैंग्वेज के अंदर कुछ चीज़ें हैं. लिंग्विस्टिक इज गाइडेड बाय 3 कैनन ऑफ साइंस. एक तो उसमें एग्जस्टिवनेस है, कंसिस्टेंसी है, इकोनॉमी है. ये सारी चीज़ें एक लिंग्विस्टिक सब्जेक्ट जो है उसके अंदर मौजूद हैं. ये सारी साइंटिफिक चीज़ें हैं. कैसे, इट्स स्ट्राइव फॉर थॉरो गोइंगनेस इन द एग्जामिनेशन ऑफ रेलिवेंट मटीरियल. एक रेलेवेंट मटेरियल को जैसे साइंटिफिकली स्टडी किया जाता है, प्रूव किया जाता है. मिसाल के तौर पर कि बच्चे जो हैं बाय वॉचिंग, बाय लिसनिंग टू द मूवी, स्टूडेंट इम्प्रूव्स देयर लैंग्वेज. उसको बड़ा साइंटिफिकली फिर प्रूव किया जाएगा थियरीज लगा के कि भाई लैंग्वेज सुनने से क्या इम्प्रूव होती है. साइंटिफिकली सर्टन मैथड, थियरीज, सारा कुछ लगाया जाएगा, उसके ऊपर रिसर्च की जाएगी. एक होती है सर्च, एक होती है रिसर्च. सर्च तो ये है कि किसी का किया हुआ काम जो है वो वैसा ही हु बहू आप फाइंड करके, हाँ जी मैंने ये सर्च कर. बट रिसर्च इज क्वाइट क्रिएटिव वन. यू हैव टू रिसर्च, यू हैव टू फाइंड डेटा, यू हैव टू स्टडी, अवैल्यूएट एंड एनालाइज एंड क्रिटिकली अवैल्यूएट इन योर ओन वर्ड. आपने अपने वर्ड में अपनी फाइंडिंग फिर देनी होती है रिसर्च के अंदर. रिसर्च जो है वो एक क्रिएटिव प्रोसेस है, उसमें आप कुछ बनाते हैं, बना बनाया उठाने को सर्च कहते हैं. जैसे आजकल लोग बहुत ज़्यादा ऐसे करते हैं, नेट से उठाए हुए सारा कुछ डॉक्यूमेंट जो है नेट से उठाए होते हैं और वो उसके बाद ये कहते हैं कि ये मेरे हैं. जहाँ के तौर पर एक नेट से चीज़ पड़ी हुई है वो तो एक पब्लिक प्रॉपर्टी है ना, वो तो पढ़ने के लिए ना, वो आपके लिए भी मेरे लिए भी, हम वहाँ से पढ़ें ठीक है, लेकिन उससे आइडिया फाइंड करने हैं कि भाई इसके पीछे बिहाइंड सरफेस, इसमें इसके डीप स्ट्रक्चर क्या है इसका. एग्जॉस्टिवनेस इज स्ट्राइव थॉरो कंप्लीट, एक गोइंगनेस है इसके एग्जामिनेशन ऑफ रेलिवेंट. बड़ा डीपली एक रेलिवेंट मटेरियल को जैसे केस स्टडी होती है और बड़ा डीपली फाइंड किया जाता है कि इसके अंदर क्या है. ये हम देखते हैं लिंग्विस्टिक के अंदर. कंसिस्टेंसी, इसमें कंसिस्टेंसी है कि रूल बदल नहीं जाते इसके. अब जो माउथ से चीज प्रोड्यूस होती है वो आज भी वैसे ही प्रोड्यूस हो रहा है. हार्ड पैलेट से जो प्रोड्यूस होती है आज भी वैसे ही होती है, साइंटिफिक हुआ. जो एल्विलर रिज से साउंड प्रोड्यूस होती है वो वहां से प्रोड्यूस होती है. उसके खास रूल हैं. टोल्ड, आप बोले टोल्ड, आपको पता चलेगा टिप ऑफ द टंग जो है वो आपकी एल्विलर रिज, ये अगले दांत जो है इसके पीछे उभरी हुई एक थोड़ी सी प्लेस है उसको टच करेगी. टोल्ड, I've told you so many times. Tha sound जो है वो tip of the tongue और alveolar ridge से produce होती है. Alveolar sound कहते हैं इसको. तो ये 10 साल पहले भी वैसी थी या ancient Greek के वक्त भी ऐसी थी, आज भी वैसी है. Consistency that there should be no contradiction between the different part of the total statement. जो इसकी statement है उसमें contradiction नहीं आती linguistic. लिंग्विस्टिक एक जनरल और एक जनरल स्टडी है. इकोनॉमी, अदर थिंग्स बीइंग इक्वल, द शॉर्टर स्टेटमेंट और एनालिसिस इज टू बी प्रेफर्ड टू वन दैट इज लॉन्गर आर द मोर कॉम्प्लेक्स. इसमें जो इकोनॉमी है, इकोनॉमी ऑफ वर्ड्स, जैसे इकोनॉमी है, इकोनॉमिकली मीन टू से लेस वर्ड में आप ज्यादा चीजों को एक्सप्लेन कर लेते हैं. जैसे बेकन ने इस्तेमाल की है, स्टडी सर्व्स डिलाइट ऑर्नामेंट एंड अबिलिटी. फ्यू वर्ड्स हैं, इकोनॉमी ऑफ वर्ड्स, कुछ फ्यू वर्ड में आपको उसने पूरे जैसे समंदर को कूजे में बंद कर दिया.
आगे जी, लिंग्विस्टिक हैज टू मेन पर्पस. वन इज दैट इट स्टडी द नेचर ऑफ द लैंग्वेज एंड ट्राइज टू एस्टैब्लिश थ्योरी ऑफ लैंग्वेज एंड डिस्क्राइब लैंग्वेज इन द लाइट ऑफ द थ्योरी एस्टैब्लिश्ड. ये नई थ्योरी बनाता है, जैसे नई नई थ्योरीज आ गई हैं मॉडर्न लिंग्विस्टिक में, नई नई थ्योरी, और चॉम्स्कियन थ्योरी है, यूजी है, यूनिवर्सल ग्रामर है, लेड का कंसेप्ट है, पियाजेट थ्योरी, कॉग्निटिव थ्योरी है, उसके बाद बी एफ स्किनर की थ्योरी है, वैन डाइक थ्योरी है. तो इतनी नई नई थ्योरीज आ गई सारी उसकी हैं. लिंग्विस्ट जो हैं उन्होंने ये बनाई हैं और ये लैंग्वेज के में इस्तेमाल होती हैं रिसर्च में. द अदर इज दैट इट एग्जामिन ऑल द फॉर्म ऑफ द लैंग्वेज इन जर्नल एंड सीक अ साइंटिफिक अंडरस्टैंडिंग द वे इन विच इट इज ऑर्गेनाइज टू फुलफिल द नीड टू सर्व एंड फंक्शन टू परफॉर्म इन ह्यूमन लाइफ. लिंग्विस्टिक वर्सेस ट्रेडिशनल ग्रामर. मैं बस सिंपली आपको बताऊंगा कि लिंग्विस्टिक की अप्रोच जो है वो डिस्क्रिप्टिव है. लिंग्विस्टिक आपको ये नहीं बताएगा भाई यहाँ पे डज लगना है, यहाँ पे डू लगाओ, यहाँ पे कैन नहीं आएगा, यहाँ पे मे लगाओ. लिंग्विस्टिक आपको ये नहीं, लिंग्विस्ट भी आपको ये नहीं कहेगा और लिंग्विस्टिक भी नहीं कहता, क्योंकि वो एक साइंटिफिक स्टडी है और वो टोटली एक ऑब्जेक्टिव स्टडी है. ऑब्जेक्टिव का मतलब ये है कि वो बेस्ड ऑन द डेटा जो है वो बात कर देती है, वो ये नहीं कहती ऐसा ऐसा करो. थोड़ा सा फिर ये थोड़ा सा कंसेप्ट कॉम्प्लेक्स है, मैं भी इसमें कंफ्यूज हुआ था कि लिंग्विस्टिक की जो स्टडी है वो क्या है, ऑब्जेक्टिव है. अब ये ऑब्जेक्टिव कैसे हो गई भाई, ये जैसी लैंग्वेज है ना उसको ऑब्जेक्टिवली डिफाइन कर देती, डिस्क्राइब कर देता है. ये कहीं पे ये नहीं कहता कि ऐसा करो वैसा करो, अपनी अप्रोच नहीं देता अपने पास से. जो ऐसी अप्रोच देता है वो क्या किस में चला जाएगा, वो कन्वेंशनल अप्रोच है, वो ट्रेडिशनल अप्रोच में चला गया था, उसे ट्रेडिशनल ग्रामर का नाम मिल गया. तो लिंग्विस्टिक इज अ डिस्क्रिप्टिव. पहली तो बात यह है कि लिंग्विस्टिक जो अप्रोच है उसकी वो डिस्क्रिप्टिव है. मेन फंक्शन ऑफ लिंग्विस्ट इज टू डिस्क्राइब द लैंग्वेज, नॉट टू प्रिस्क्राइब द लैंग्वेज. जैसे डॉक्टर लिख के दे देता है ऐसा नहीं ऐसा करो, ये ऐसा नहीं कहता लिंग्विस्ट. अगर आपको ये बात समझ आ गई तो ये मैं अभी पढ़ूंगा तो आपको समझ आ जाएगी. देखिएगा ऊपर कहता, फर्स्ट लिंग्विस्टिक डिस्क्राइब लैंग्वेज एंड डस नॉट ले डाउन रूल्स, करेक्टनेस. करेक्टनेस के रूल नहीं बताता आपको. लिंग्विस्ट आर इंटरेस्टेड इन व्हाट इज सेड एंड नॉट व्हाट दे थिंक और टू बी सेड, कि ऐसा ऐसा वैसा ऐसा होना चाहिए, ये नहीं बताता. So they are often said to be descriptive. इनको descriptive भी कहा जाता है, not prescriptive. Prescriptive का मतलब होता है कि कोई rule जो है impose कर देने, भाई ऐसा करना है वैसा करना है और इन खास rule के मुताबिक ही आपने चलना. जबकि descriptive जो है जैसी language है जैसा उसने बोल दिया है वैसा describe कर देना है, objective in nature. A second important way in which linguists differ from the traditional grammar is that कि linguist क्या करता है, linguist वो होता है जो language को describe करता है, वो linguist है जो उसको study करता है. linguistic वो जो detail study करता है और उसका expert होता है उसे linguist कहते हैं. regard spoken language as a primary, और वो spoken को primary कहता है और जो written है उसको secondary कहता है. written इट इज बिलीव दैट द स्पीच कैम इन टू बींग फर्स्ट, और उसका बिलीव क्या होता है एक लिंग्विस्ट का, क्योंकि वो साइंटिफिक अप्रोच है ना उसकी, वो देखता है कि सबसे पहले तो बच्चा अटर करता है, लिखता तो नहीं है, तो वो उसने कहा कि लैंग्वेज की जो स्पीकिंग का प्रोसेस है उसको उसने प्राइमरी कहा है. एनी ह्यूमन लैंग्वेज एंड रिटन सिस्टम कैम अलॉन्ग मच लेटर, और रिटन जो है वो बाद में आता है. अब ट्रेडिशनल ग्रामर क्या कहती है, ट्रेडिशनल ग्रामर इज बेस्ड ऑन लैटन एंड इट्स रूल्स और GTM मैथड, ग्रामर ट्रांसलेशन मैथड पुराना है. लैटन कैटेगरीज एंड स्ट्रक्चर ऑन द अदर लैंग्वेज एंड वाइल लिंग्विस्टिक डिस्क्राइब ईच लैंग्वेज ऑन इट्स ओन मैरिट. वो जैसी लैंग्वेज है जैसा बोल रहा है वैसा वो कह देगा, उसने ये नहीं कहना ये अच्छा है ये बुरा है. पहली तो बात यह है कि बींग अ लिंग्विस्ट आपकी ये ड्यूटी होनी चाहिए, आपने किसी भी लैंग्वेज को बुरा नहीं कहना. सारी लैंग्वेज जो है हमारे लिए सेम है, हम लिंग्विस्ट हैं और हम उन सब को स्टडी करेंगे और हम सिर्फ लैंग्वेज को उनके आइडियाज की बेस पे अप्रिशिएट करेंगे. हमारे लिए पंजाबी, पुर्तगेज, बलोची, सब इंग्लिश सारी बराबर होनी चाहिए हमारे लिए. हम लिंग्विस्ट हैं, हम कोई खास लैंग्वेज नहीं, हम सारी लैंग्वेज की स्टडी कर.
कहाँ कहाँ से बस उनकी साउंड प्रोड्यूस होती हैं, हमारी ये स्टडी है। Use of the studying linguistic for a student of language, for a teacher of foreign language, यानी इन लोगों के लिए ये बड़ा इम्पोर्ट, इसका स्कोप है। यानी अभी क्वेश्चन जो आया है, आया भी हुआ एग्जाम में कि किसके लिए इसका स्कोप क्या है, आप लिखेंगे फॉर टीचर के लिए क्या है, रिसर्चर के लिए क्या इसमें स्कोप है, सारा हम डिफाइन कर देंगे। ये असाइनमेंट के ऊपर बना हुआ है, असाइनमेंट मैंने सेंड कर दी है, इसको देख लें। उसके बाद फॉर अ स्टूडेंट ऑफ द लैंग्वेज टू नो द जनरल प्रॉपर्टीज ऑफ द लैंग्वेज एंड हेल्प द स्टूडेंट टू हैव एन ओवरव्यू ऑफ द ह्यूमन लैंग्वेज विच इन टर्न विल स्टॉप फ्रॉम आस्किंग अननेसेसरी क्वेश्चन। अब एक लिटरेचर का स्टूडेंट है ना, वो इतनी कॉम्प्लेक्स चीज़ों को नहीं जानता, उस बेचारे को इतना कॉम्प्लेक्स चीज़ें जो हैं, जैसे फोनोलॉजिकल सिस्टम है, ग्रेफोलॉजिकल सिस्टम है, मार्फोलॉजिकल सिस्टम है, सिंटैक्टिक सिस्टम है, नरेशनल सिस्टम है, यानी ये सारी चीज़ें जो हैं वो इन्हें इतने कॉम्प्लेक्स चीज़ों की तरफ नहीं जाता। उसने फोनेटिक और फोनोलॉजी को भी डीपली स्टडी नहीं किया होता, अगर किया तो बड़ा लिमिटेड लेवल। तो ये सारी चीज़ें स्पेशली एमफिल लिंग्विस्टिक में बड़ा डीपली टीच की जाती है, क्योंकि उसका सब्जेक्ट ये होता है। फॉर द टीचर ऑफ फॉरन लैंग्वेज ही विल डेफिनेटली बेनिफिट अ ग्रेट डील फ्रॉम द नॉलेज ऑफ लिंग्विस्टिक। ही विल लर्न अबाउट नॉट ओनली हाउ लैंग्वेज इज प्रोनाउंस एंड स्ट्रक्चर्ड। मैंने जैसे पहले बताया, सबसे पहले बताया कि हर लैंग्वेज का अपनी वोकैबुलरी, अपना उसका साउंड और स्ट्रक्चर उसका अपना होता है, हर लैंग्वेज का डिफरेंट, उर्दू का, पुर्तगीज का, स्पेनिश का, फ्रेंच का, जर्मन का, और ये इंग्लिश जो हम कर रहे हैं इसका। He will learn about not only how language is pronounced or structure, but also it should be presented to learner. यानी अगर मैं language teacher बनना चाहता हूँ तो मेरे लिए फिर भी linguistic बड़ा important है। मैं linguistic पढ़ूंगा तो मुझे पता चल जाएगा, भले मेरा job तो ये है ना describe करना ही, लेकिन मुझे पता तो चल जाएगा। मैं traditional grammar को भी study करूंगा, descriptive grammar को भी, prescriptive grammar को भी, दोनों को, तो मेरा knowledge जो है वो बड़ा अच्छा हो जाएगा। Linguistic gives you lot of knowledge. He will know not only how each level of the language system is related to each levels, वो सारे levels जान जाता है, but also how language is closely related many things outside itself, such as the mind, brain, society, among, ये सारी चीजें पढ़ाई जाती है linguistic. For a researcher, अब एक researcher है तो उसके लिए कैसे important है भाई। There is even more scope for displaying his ability. Researcher के लिए बहुत वसी फील्ड है, वो सिमेंटिक में वर्क कर सकता है, सिमोटिक में वर्क कर सकता है, और सिमेंटिक में वर्क कर सकता है, वो न्यूरो में वर्क कर सकता है, साइको लिंग्विस्टिक, सोशियो लिंग्विस्टिक, कंप्यूटेशनल लिंग्विस्टिक, क्लिनिकल लिंग्विस्टिक, फोरेंसिक लिंग्विस्टिक, और उसके अलावा जिसके साथ लिंग्विस्टिक लगा दें वही लिंग्विस्टिक की फील्ड बन जाएगी। उसमें वर्क तो हो रहा है हर जगह पे, अभी तो ये 50-60 साल पुराना अप्लाइड लिंग्विस्टिक जो है ये सब्जेक्ट है। सेकंडली, लिंग्विस्टिक रिसर्चर इज गोइंग डीपर एंड डीपर, ऑफन फ्रॉम मेयर डिस्क्रिप्शंस और लॉजिकल एंड फिलोसॉफिकल एक्सप्लेनेशंस। थर्डली, लिंग्विस्टिक इज बिकमिंग मोर एंड मोर इंटरडिसिप्लिनरी। अभी मैंने बताया इंटरडिसिप्लिनरी का क्या मतलब है, जब लिंग्विस्टिक एक से ज्यादा यानी दूसरी फील्ड को अपने अंदर लेता है या दूसरी फील्ड को भी अपने अंदर लेता है, उसे कहते हैं इंटरडिसिप्लिनरी, जैसे साइको, सोशियो, न्यूरो और फोरेंसिक, इस तरह की चीजों को लेगा तो ये सारी इंटरडिसिप्लिनरी फील्ड बन जाएगी। विच मीन दैट इट इज ड्रॉन ऑन द फाइंडिंग्स ऑफ द अदर डिसिप्लिन व्हाइल इट आल्सो शेड लाइट ऑन देयर रिसर्च। तो ये दूसरी चीजों को भी इस तरह अपने अंदर लेता है, इंटरडिसिप्लिनरी बन जाता है। स्कोप ऑफ लिंग्विस्टिक में हम डिस्कस करेंगे कि इसमें माइक्रो लिंग्विस्टिक इंक्लूड, उसमें फोनेटिक्स आता है, फोनोलॉजी आता है, मार्फोलॉजी आता है, सिंटैक्स आता है, सिमेंटिक आता है। अब जब इन सारी फील्ड्स को हम पहले स्टडी करेंगे, जब हम प्रैक्टिकल इनका सारा नॉलेज हमने गेन कर लिया और जब हम इनको प्रैक्टिकल फील्ड में अप्लाई करेंगे या किसी और फील्ड किसी के साथ उसे मिला के स्टडी करेंगे तो वो क्या बन जाएगा, मैक्रो या अप्लाइड लिंग्विस्टिक, इंक्लूडिंग द सोशियो लिंग्विस्टिक, साइको लिंग्विस्टिक, न्यूरो लिंग्विस्टिक, स्टाइलिस्टिक और डिस्कोर्स एनालिसिस। अब डिस्कोर्स एनालिसिस करने के लिए भी आपको कॉन्टेक्चुअल, सिचुएशनल और ग्रेफोलॉजिकल, मार्फोलॉजिकल, सिंटैक्टिकल, ये सारे लेवल देखने पड़ते हैं। डिस्कोर्स एनालिसिस ऐसे तो नहीं हो सकता, पावर डिस्कोर्स क्या है,
सिचुएशनल मीनिंग क्या है, कॉन्टेक्चुअल मीनिंग क्या है, कल्चरल मीनिंग क्या है, डिस्कोर्स का एनालिसिस ऐसे तो नहीं हो जाता। ये भी बड़ा फील्ड वसी है, कंप्यूटेशनल लिंग्विस्टिक, कॉग्निटिव लिंग्विस्टिक, अप्लाइड लिंग्विस्टिक, ये सारे मैक्रो लिंग्विस्टिक के अंदर। मैक्रोलिंग्विस्टिक क्या है? फोनेटिक इज द साइंटिफिक स्टडी ऑफ द स्पीच साउंड, इट स्टडी हाउ स्पीच साउंड्स आर आर्टिकुलेटेड, ट्रांसमिटेड एंड रिसीव्ड। फोनोलॉजी इज द स्टडी ऑफ हाउ स्पीच साउंड फंक्शंस इन अ लैंग्वेज, इट स्टडी द वे स्पीच साउंड्स आर ऑर्गेनाइज्ड, इट कैन बी सीन एज अ फंक्शनल फोनेटिक्स ऑफ द पर्टिकुलर लैंग्वेज। मॉर्फोलॉजी क्या है? मॉर्फोलॉजी बेसिकली है कि कंस्ट्रक्शन ऑफ वर्ड, कि वर्ड कैसे फॉर्म होता है, एक वर्ड के अंदर कौन से बाउंड माफी में और कौन से उसके अंदर फ्री माफी में, आलोमाफ क्या है और वो उसको कैसे हम कंबाइन कर सकते हैं, कैसे पार्ट ऑफ स्पीच चेंज हो जाता है एक वर्ड दूसरे, प्रीफिक्स सफिक्स सारा कुछ इसके अंदर स्टडी होता है, कंस्ट्रक्शन ऑफ वर्ड। ये भी बड़ी वसी फील्ड है। मॉर्फोलॉजी इज द स्टडी ऑफ द फॉर्मेशन ऑफ वर्ड, इट इज अ ब्रांच ऑफ लिंग्विस्टिक विच ब्रेक्स वर्ड्स इन टू द मॉर्फीम, इट कैन बी कंसिडर्ड एज अ ग्रामर वर्ड एज अ सेंटेक्स इन अ ग्रामर ऑफ सेंटेंस। सेंटेक्स क्या है? मैंने अभी बताया कि एक सेंटेंस को कैसे आप फॉर्म कर सकते हैं, उसके सारे रूल जो हैं वो सेंटेक्स में आते हैं। सेंटेक्स विद द कॉम्बिनेशन ऑफ वर्ड इन टू द फ्रेज क्लास एंड सेंटेंसेज, इट इज अ ग्रामर ऑफ द सेंटेंस कंस्ट्रक्शन, यानी सेंटेंस की कंस्ट्रक्शन के क्या रूल है वो सारे सेंटेक्स में देखते हैं। नॉन फ्रेज, वर्ब फ्रेज, एडवर्बियल, नॉन फ्रेज को ब्रेक करें तो उसके अंदर से क्या क्या मजीद निकले, वर्ब फ्रेज को तोड़ें तो क्या हेड कौन सा है, कौन कौन से हेड है, वो सारे हम इसमें स्टडी करते हैं। सिमेंटिक इज अ ब्रांच ऑफ लिंग्विस्टिक विच इज कंसर्न्ड विद द स्टडी ऑफ मीनिंग एंड इट्स अ फॉर्मल एस्पेक्ट, वर्ड्स हैव सेवरल टाइप्स ऑफ मीनिंग्स। प्रैग्मेटिक क्या है? प्रैग्मेटिक इज डिफाइन, ये प्रैग्मेटिक जब भी वर्ड आए आपने कंफ्यूज नहीं होना, प्रैग्मेटिक का मतलब है कॉन्टेक्चुअल और सिचुएशनल मीनिंग, खास सिचुएशन में किसी चीज के मानी क्या होते हैं, खास में क्या होते हैं, ये जब हम इस लेवल पे स्टडी करते हैं उसको प्रैग्मेटिक कहते हैं। प्रैग्मेटिक इज डिफाइंड एज द स्टडी ऑफ लैंग्वेज इन यूज, इट डील विद हाउ स्पीकर यूज लैंग्वेज इन विच कैन नॉट बी प्रिडिक्टेड फ्रॉम द लिंग्विस्टिक नॉलेज अलोन एंड हाउ हियरर अराइव द इंटेंडेड मीनिंग स्पीकर, प्रैग्मेटिक मीनिंग्स आर सिमेंटिक। यानी किसी मीनिंग तक पहुंचने के लिए जब कॉन्टेक्सुअल सिचुएशनल मीनिंग को देखा जाता है उसको प्रैग्मेटिक स्टडी कहते हैं उसकी। मैक्रोलिंग्विस्टिक सोशियोलिंग्विस्टिक स्टडी द रिलेशन बिटवीन लैंग्वेज एंड सोसाइटी, साइकोलिंग्विस्टिक स्टडी द लैंग्वेज एंड द माइंड, बड़ा सिंपल है। न्यूरोलिंग्विस्टिक मैंने डिस्कस किया, माइंड की स्टडी है, ब्रेन की स्टडी है। स्टडी ऑफ द लैंग्वेज प्रोड्यूसिंग एंड लैंग्वेज रिप्रेजेंटेशन इन द ब्रेन, ब्रेन में कैसे प्रोसेस होती है, लैंग्वेज प्रोड्यूस होती है, ब्रेन उसको कैसे परसीव करता है, कौन सा हिस्सा परसीव करता है, कौन सा हिस्सा स्पीकिंग में मदद देता है, परसेप्शन और प्रोडक्शन कौन कौन से हैं। इट इज अ टिपिकली स्टडी द डिस्टर्बेंस ऑफ द लैंग्वेज कॉम्प्रीहेंशन एंड प्रोडक्शन कॉज बाय द डैमेज ऑफ द सर्टन एरिया ऑफ द ब्रेन, ब्रेन का भी एरिया। अब लैंग्वेज बहुत, लैंग्वेज अफेजिया भी होता है, अफेजिया का मतलब होता है प्रॉब्लम टू परसीव एंड स्पीक। हमारे ब्रेन के अंदर बाज़ुकात आपने देखा होगा बंदे बोलते बोलते स्टटरिंग करते हैं, मुंह से कुछ लफ्ज निकल जाते हैं, स्टटर करते हैं, कुछ लिखते हुए स्पेलिंग बहुत ज्यादा गलत करते हैं। हाँ, न्यूरोलिंग्विस्टिक हमें बताता है कि ये भी एक बीमारी है कि आप लिखते हैं वर्ड आगे पीछे हो जाते हैं, तो इट इज अ न्यूरोलिंग्विस्टिक, दिस प्रॉब्लम इज रिलेटेड टू न्यूरोलिंग्विस्टिक, और इसको फिर लिंग्विस्ट डील करता है, आप लोग डील करेंगे जो लिंग्विस्ट बने। Have a nice time. I hope today you have learned a lot. In today's lecture, you have learned about language and scope of linguistic. You have learned about characteristic of linguistic, human and animals language का हमने कुछ देखा। कल इंशाल्लाह ताला हम next topic देखते हैं, phonetic और phonology को हम touch करते हैं। और इसी तरह सर स्लाइड शेयर कर दें प्लीज। इंशाल्लाह आई विल शेयर। हैव अ नाइस टाइम, विश यू गुड लक। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच।